إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال سبحانه وتعالى وما قدر الله حق قدره. انسان اپنی زندگی میں مجبور ہے کہ کسی نہ کسی کو سب سے اونچا مقام عطا کرے. یہ انسان کی فطرت کی طلب ہے کہ سب سے بڑا مقام وہ کسی کو عطا کرے اور اس کا پابند ہو جائے. یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ جو لوگ مخلوقات کی عبادت کرتے ہیں وہ ان سے فائدہ حاصل کرنے کی وجہ سے اور ان سے دنیا میں چیزیں حاصل کرنے کی وجہ سے ان کا شکر ادا کرتے ہوئے ان کے آگے جھکنے والے بنتے ہیں، چاہے وہ پیڑ ہو یا پہاڑ یا سورج ہو یا چاند ہو. اور جو لوگ نہیں مانتے ہیں کسی کو، وہ بھی کم سے کم اپنی خواہشات کو، اپنی عقل کو، اپنے ایجوکیشن کو، یا بہت پڑھا لکھا ہو تو اپنی فیلڈ کو اپنا معبود تسلیم کر لیتے ہیں، چاہے اس کو معبود کا نام دیں یا نہ دیں، کہ پوری زندگی وہ اسی سائنسی تحقیق کے نام کر دیتا ہے. کسی نہ کسی چیز کو اپنی زندگی میں سب سے بڑا مقام آدمی دیتا ہے. کبھی کسی دنیاوی مقصد کو، کبھی بزنس کو، کبھی اپنی چاہتوں کو، کبھی لذتوں کو، کبھی کسی چیز کو، کبھی کسی چیز کو. وجہ اس کی یہ ہے کہ وہ ہر چیز میں جس کے لیے اپنے آپ کو وقف کر رہا ہے کوئی خوبی دیکھتا ہے، یا اس کا کوئی فائدہ اس میں دکھائی دیتا ہے، یا اس کو کوئی لذت اس میں ملتی ہے، یا اس میں کوئی عظمت اس کو دکھائی دیتی ہے، تو اپنا سارا بڑا مقام جو ایک خانہ دل میں اس کے ہے، جو صرف ایک کے لیے ہے، وہ کسی نہ کسی چیز سے اس مقام کو بھر دیتا ہے، وہ مقام کسی نہ کسی کو دے دیتا ہے. اللہ تعالی کا جو مقام ہے وہ کسی دوسری مخلوق کو، کسی دوسری چیز کو دینے کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ اللہ تعالی کو پہچانتا نہیں ہے، وہ کسی دوسرے کے بارے میں غلط فہمی میں مبتلا ہو جاتا ہے کہ جس کے لیے میرے دل میں وہ طلب ہے وہ یہ ہے. جو انسان اللہ تعالیٰ کو صحیح طور سے پہچان لے، جس کے پاس اللہ تعالیٰ کی ذات و صفات کا علم ہو، جس کے دل میں اللہ تعالیٰ کی معرفت ہو، جس کو اللہ کی صحیح پہچان ہو، وہ انسان وہ مقام کسی اور کو کبھی نہیں دے سکتا ہے. پتھر کو، پیڑ کو، قبر کو، بزرگ کو، کسی اور کو، اپنے آپ کو، ماں باپ کو، ڈگری کو، پوزیشن کو، مقصد کو، کسی اور کو وہ مقام آدمی نہیں دے سکتا ہے جو اللہ کا مقام ہے. کیوں نہیں دے گا؟ اس لیے کہ اس نے صحیح طور سے اللہ کو پہچان لیا. معرفت کی خرابی انسان کی عبادت کی خرابی پیدا کرتی ہے، اس کو یاد رکھیں. اللہ کی معرفت میں بگاڑ یا نفس کمی انسان کی عبادت میں بگاڑ پیدا کرتی ہے. یہی وجہ ہے کہ قرآن کریم میں اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنے بارے میں اتنا بتا دیا کہ جو انسان صحیح طور سے قرآن کریم کا مطالعہ کرے وہ اللہ کا مقام کسی اور کو نہیں دے سکتا ہے. آپ صحابہ کی زندگی کو دیکھ سکتے ہیں، وہی لوگ جو پتھر کی عبادت کرنے والے، پیڑ پودوں کو پوجنے والے، جب ان کے سامنے اللہ تعالیٰ کی پہچان ان کو کرائی گئی، اللہ کا تذکرہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ویسے کیا جیسا کہ حق ہے، تو پھر وہ اللہ کے بعد، اللہ کو پانے کے بعد کسی اور کی تلاش میں کبھی نہیں چلے، ایک قدم بھی نہیں. ان کی نگاہ اللہ تعالیٰ کے معبود ہونے کے تسلیم کرنے کے بعد کسی اور طرف نہیں گئی. وَاذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا، کہ اپنے رب کے نام کا ذکر کر اور سب سے کٹ کے اسی کا ہو جا،
इसका अमली नमूना खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा हो गए। फिर उन्होंने वो मकाम किसी को नहीं दिया, हालांकि इससे पहले वो हर चीज की इबादत करने वाले थे, हर चीज की। कुछ नहीं मिलता अगर उनको तो सहाबी खुद कहते हैं, बुखारी की रिवायत है कि हम लोग अगर कुछ नहीं मिलता सफर में, मिट्टी जमा कर लेते और ऊंट का दूध उसके ऊपर जो है निचोड़ के उसको जमाते और उसी की इबादत करते थे। ये हाल उन लोगों का कुरान से पहले था, ये हाल उन लोगों का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले था। लेकिन जब उनके सामने कुरान की तालीमात आ गई तो फिर यही वो लोग हो गए कि जिन्होंने नबी को भी माबूद का मकाम नहीं दिया, जिन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद आपकी वफात पर अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला खड़े होकर कहने लगे कि जो अल्लाह की इबादत करता था, जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करता था, मन कान याबुदु मुहम्मदन फइन्न मुहम्मदन कद मात, कि जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करता था वो जान ले कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौत हो गई है। वमन कान याबुदुल्लाह फइन्न अल्लाह हय्युन ला यमूत, और जो अल्लाह की इबादत करता था वो जान ले कि अल्लाह जिंदा है, उसको मौत नहीं आती है। ये पक्की कौम हो गई। कब हो गई? जब अल्लाह को सही तौर से पहचाना। आज खुद मुसलमानों का आप हाल देखें, आप इंसानियत का हाल देखें, इंसानियत ने किसी न किसी हद में जाकर अल्लाह का मकाम किसी और को दे रखा है। वजह यही है कि अल्लाह ताला के बारे में बंदे सही तौर से जानते नहीं हैं। आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं, कुरान पढ़ते हैं, लेकिन किसके लिए पढ़ते हैं? किसी का जिन निकालने के लिए तो किसी की जान निकालने के लिए। किसी का जिन निकालना हो आयतुल कुर्सी पढ़ो, किसी की जान निकालना हो सूरह यासीन पढ़ो। मर रहा नहीं है, मौलवी साहब को पूछेंगे, मौलवी साहब क्या बताते, यासीन पढ़ो जल्दी मरेंगे। आज मुसलमान का हाल ये है कि कुरान करीम से नजदीकी भी दूरी है इस सूरत में, कि कितना करीब है, रोज पढ़ता है, लेकिन कितना दूर है कि कुछ नहीं जानता कुरान में क्या है। कि कुरान से करीब भी है और कुरान से दूर भी है, कितने ताज्जुब की चीज है। कौन? कुरान का हामिल, कुरान पर ईमान लाने वाला, कुरान को सीने से लगाने वाला, कितना दूर कुरान से। वजह यह है कि अल्फाज में लगा है लेकिन मानी से दूर है। हम ये नहीं कहते कि कुरान का पढ़ने वाला महरूम होगा अगर न समझे तो। कुरान की तिलावत खुद नेकी है, लेकिन कुरान हिदायत की किताब है, सिर्फ तिलावत की किताब नहीं है। कुरान इसलिए नहीं नाजिल हुआ कि उसको पढ़ के दुनियावी फायदे हासिल किए जाएं, या मरने वालों को सवाब पहुंचाया जाए, या कुरान पढ़ के एक आदमी अपने दुनिया के मसाइल को हल करे। कुरान इसलिए नाजिल नहीं हुआ है, कुरान का मकसद हिदायत है। और हिदायत की सबसे आला तरीन किस्म यह है कि इंसान अपने माबूद को पहचान ले, इंसान अपने रब को जाने, कौन है, किसकी इबादत कर रहा है, किसके लिए अपने पूरे वजूद को वक्फ कर रहा है, उसको नहीं जानता तो फिर किसको जानता है। अल्लाह को जानना ये इल्म की सबसे आला किस्म है। सारे उलूम में अशरफुल उलूम, अफदलुल उलूम, नाफिउल अनफउल उलूम, सबसे बड़ा इल्म ये है कि सबसे बड़े को जाने, उससे बड़ा इल्म क्या हो सकता है। और कुरान वो इल्म है जो सबसे बड़े का तारुफ सबसे अच्छे अंदाज में करता है, जामे अल्फाज में और ऐसे मुख्तसर अल्फाज में कि उसमें किसी किस्म की कोई कमी और तिश्नगी बाकी नहीं रहती है, प्यास बाकी नहीं रहती है। थोड़े अल्फाज लेकिन ऐसा पक्का तारुफ अल्लाह का कि उसके बाद और कुछ पूछने की जरूरत नहीं है। ये जो है ये कुरान अल्लाह की किताब है। अगर अल्लाह ताला की किताब से हम जुड़ जाते हैं सही तौर से तो अल्लाह से सही तौर से जुड़ सकते हैं। इसको हम नजरअंदाज करके अल्लाह से अपने ताल्लुक को सही करने की कोशिश करें यह हमारे लिए एक बहुत मुश्किल बात है, इसलिए कि गुमराही का हमेशा इम्कान बाकी रहेगा अगर आदमी कुरान को छोड़ के हिदायत की तलाश करता है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तरक्तु फीकुम शैएं लन तज़िल्लु बादहुमा किताबुल्लाहि वसुन्नती, मैं अपने बाद दो चीजें छोड़ के जा रहा हूं, अगर इन दोनों को मजबूती से थामे रहोगे कभी गुमराह नहीं होंगे। एक अल्लाह की किताब
اور دوسرے میری سنت ہے، میرا طریقہ ہے۔ تو اللہ کی کتاب کو تھامے رہنا، اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے پکڑے رہنا، یہ انسان کی ہدایت کے لیے لازمی شرط ہے۔ اس کے بغیر انسان کا ہدایت پر جمنا تقریباً ناممکن ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج آپ دیکھیں مسلمانوں میں اسلام کے نعرے کے باوجود کئی فرقے بنے ہوئے ہیں، اور مسلمان کسی نہ کسی گمراہی میں، بلکہ عام طور سے اس گمراہی میں مبتلا ہے جس کے مٹانے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے۔ جس شرک کی برائی کے لیے، اس کو مٹانے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پتھر کھاتے رہے، آج مسلمان پھر جا کے اسی نالے میں گر گیا ہے۔ اکثریت مسلمانوں کی آج شرک میں مبتلا ہے۔ اللہ کا انکار کر کے نہیں، بلکہ اللہ کے اقرار کے ساتھ، اس لیے کہ شرک اقرار چاہتا ہے۔ پارٹنرشپ انکار کے ساتھ ہوتی نہیں، تم نہیں ہمارا، اس کو پارٹنرشپ نہیں بولتے، تم بھی ہم بھی، اس کو پارٹنرشپ بولتے ہیں۔ اسی کو شرک کہا جاتا ہے کہ اللہ کے اقرار کے ساتھ مخلوق کے لیے ان اوصاف کو تسلیم کرنا جو خالص اللہ کے لیے ہیں، جن میں اللہ کے سوا کسی اور کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے۔ توحید اس کا نام ہے، سب کی نفی اپنی بھی، اللہ کا مقام اللہ کو دینا۔ توحید اگر آپ اس کی مختصر ترین، اگر آپ اس کے جملہ چاہتے ہیں تو توحید کے لیے کیا ہے توحید؟ اللہ کے خصائص میں اللہ کو منفرد ماننا، جو اللہ کے لیے خاص ہے اس میں اللہ کو اکیلا ماننا، اور کوئی نہیں، یہ توحید اس کا نام ہے۔ چاہے وہ ربوبیت ہو، چاہے وہ الوہیت ہو، چاہے وہ اللہ کی اوصاف صفات ہو، اللہ کی ذات کا معاملہ ہو یا اللہ کی صفات کا معاملہ ہو، اللہ کے ناموں کا معاملہ ہو۔ اس لیے بندے کی سعادت یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو پہچاننے سے پہلے اللہ کو پہچانے، اللہ کو پہچانے۔ اللہ کو پہچانے بغیر ایک انسان کامیاب نہیں ہو سکتا ہے۔ لیکن اللہ کی معرفت فلسفے سے نہیں ہوتی ہے، اللہ کی معرفت عقل سے نہیں ہوتی ہے، اللہ کی معرفت مشاہدے اور تجربے سے نہیں ہوتی ہے، اللہ کی معرفت الہام اور کشف اور کرامت سے نہیں ہوتی ہے۔ اللہ کی معرفت کا ذریعہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اللہ کو پہچاننا ہے، اور رحمان فاسأل بہ خبیرہ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے رحمان، اس کے بارے میں جاننے والے سے پوچھ۔ جاننے والا کون ہے؟ ہمارے پاس تو بھائی سب سے زیادہ جاننے والے مخلوق میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا ان اتقاکم واعلمکم باللہ انا، بخاری کی روایت ہے، تم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا اور سب سے زیادہ اللہ کو جاننے والا میں ہوں۔ تو ہم کو اللہ کی پہچان اگر چاہیے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی اس کا واحد ذریعہ ہے، اور دو طریقے سے پہچان ہوگی، ایک متن اور ایک تشریح۔ ایک متن جو اللہ کا کلام لفظاً لفظاً قولاً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بعین ہی نقل کیا، ایک تو وہ، دوسرے اس کلام کو سمجھ کے اس کو سمجھایا، یہ طریقہ نبی سے یہ ملے گا، قرآن کا متن اور قرآن کی تشریح سنت یا حدیث کی صورت میں۔ یہی ہمارے لیے اللہ کو پہچاننے کا ذریعہ ہے۔ ہم فلسفے، غور و فکر اور اس طرح کی جتنی چیزیں ہیں، ہم اس کو اللہ کے بارے میں پہچان کا ماخذ ذریعہ نہیں مانتے۔ اللہ کو پہچاننا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رجوع کرنا پڑے گا، قرآن کی طرف اور سنت کی طرف رجوع کرنا پڑے گا۔ بہرحال قرآن کریم میں اسی برائی کی وجہ سے کہ ایک انسان اگر اللہ کو نہیں پہچانتا ہے تو مخلوقات کی عبادت میں مبتلا ہو جائے گا، مخلوقات کے آگے جھکنے والا بنے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کو بڑا مانتا ہے، ان سے فائدہ اس کو ہو رہا ہے، ان کی بڑائی اس نے دیکھی، سورج کو دیکھا اتنا روشن، اتنا اجالے والا، گرمی دے رہا، دھوپ دے رہا، سردی گرمی بارش، سورج کو دیکھا، سورج کی بڑائی دل میں آئی، اس کے آگے جھکنے والا بن گیا۔ چاند کو دیکھا، رات کا بلب، اس کے آگے جھکنے والا، میں کتنا فائدہ پہنچا رہا ہے۔ پیڑ کو دیکھا کہ پیڑ سے پھل ملتا ہے، سایہ ملتا ہے، کتنا مفید فائدہ، اس کے آگے جھکنے والا بنا۔ یہاں تک کہ انسان ہر ہر چیز پر کس کس چیز کے آگے جھکنے والا بنا، حیوانات کے آگے جھکنے والا بنا۔ کیوں؟ نفع اس سے۔ وما قدر اللہ حق قدری، اللہ تعالیٰ فرماتا انہوں نے اللہ کی قدر نہیں کی جیسے کی کرنی چاہیے تھی۔ مخلوقات نفع پہنچاتی ہیں، لیکن مخلوق کو نفع والا بنانے والا کون ہے؟ جو مخلوق ہے وہ محتاج ہے،
जो मखलूक है वो मोहताज है, खालिक ज्यादा हकदार है, बल्कि अकेला हकदार है इस बात का कि एक इंसान उसका शुक्र करे और उसका आबिद बन के जीना सीखे। यही वजह है कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में मखलूक बंदे धोखे में न रहे और दिखने वाले के पीछे भागना इंसान की फितरत में है। यही वजह है कि अल्लाह ताला दिखाई नहीं देता है तो अल्लाह की पहचान जरूरी थी, इसीलिए अल्लाह ने कुरान करीम में अपने बारे में मुख्तलिफ मकामात पर इतना बतला दिया कि बंदे के लिए कोई गुंजाइश बाकी नहीं रही कि हम नहीं जानते अल्लाह को, हम नहीं जानते कौन है, न देखने का उज्र बाकी न रहे। अल्लाह की पहचान अल्लाह ने इतनी कराई, यहां तक कि आप देखें अहकाम की आयतें आपको मिलेंगी उनके आखिर में अल्लाह ताला ने कहीं बताया वो समी है, बसीर है, अलीम है, कबीर है, इंतकाम लेने वाला है, पकड़ने वाला है, जानने वाला है। आयतें हुक्म की हैं, मसाइल की आयतें कुरान में हैं, लेकिन उनका इख्तिताम अल्लाह की जात व सिफात के तारुफ पर हो रहा है ताकि बंदा कुरान का जो भी सफा पढ़े उस पर अल्लाह ताला को भूले बगैर अल्लाह की किताब पढ़ने वाला बने, वह अहकाम पढ़े, पिछली कौम के वाकयात पढ़े या कायनात के भेद पढ़े, जमीन और आसमान के बारे में पढ़े, तो अल्लाह ताला से हर वक्त जुड़ने वाला हो बने, मखलूकात को देख के मखलूकात में खोने वाला न बने बल्कि मखलूकात के बनाने वाले को पहचानने वाला बने। मुख्तलिफ मकामात पर आप देखिए, खास खास मकामात हैं जहां अल्लाह ताला ने खुसूसी तौर पर अपने बारे में बताया है, जैसे कुल हु अल्लाह अहद सूरतुल इखलास है या सूरतुल हश्र है या दूसरे मकामात है सूरतुल बकरा है, अल्लाह ताला ने अपने बारे में एक ही बात दीगरे कई बातें बयान की। उन्हीं मकामात में से एक मकाम आयतुल कुर्सी है, ये कुरान की वो आयत है जिसके बारे में खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला है कि कुरान की सबसे अजीम तरीन आयत आयतुल कुर्सी है। ये एक आयत है जिसमें अल्लाह ताला ने अपने बारे में 10 बातें बताई है, यानी एक आयत में अल्लाह ताला ने 10 बातें अपने बारे में बतलाई है और अल्लाह ताला के 5 नाम इसमें मिलते हैं और 6-7 आप जितना गहराई से गौर करें उसमें उतनी चीजों का अल्लाह ने अपने बारे में इनकार किया है। इसलिए कि तारुफ 2 तरह से होता है, एक इस्बात और एक नफी। इस्बात से इस्बात के माना होते ऐसा है, नफी के माने होते ऐसा नहीं है। तारुफ का कमाल दोनों के जमा होने से होता है, ऐसा है सेहतमंद है बीमार नहीं पड़ता, जैसे किसी के बारे में कहा जाए वो सेहतमंद है लेकिन पिछले साल भर बीमार था और मालूम नहीं आगे फिर जाके बीमार पड़े, तो ये क्या हुआ, तारुफ हुआ, यानी आधा तारुफ हुआ, सेहतमंद आज है लेकिन आज सेहतमंद है एक महीने से बीमार था, तो ये सही तारुफ नहीं हुआ, सेहतमंद है और कभी बीमार नहीं पड़ता जैसे जन्नती होगा, ये कामिल चीज होगी। अल्लाह ताला ने अपने बारे में भी जो तारुफ कराया है नफी और इस्बात दोनों का तारुफ कराया ताकि तारुफ कामिल हो जाए, इसलिए कि तस्बीह और तहमीद ये दोनों जमा होने के बाद सही तारुफ होता है। सारे उयूब से पाक होना और सारी खूबियों वाला होना तब जाकर कमाल होता है, वरना खूबियां किसी में होती हैं तो उसके साथ ऐब भी होते हैं, बहुत अच्छा आदमी है लेकिन कभी पी के आया तो पूरी बस्ती को जगाता है, आज तो बहुत अच्छा है, दिन में बहुत अच्छा रहता है, अच्छा आगे क्या बोलना चाह रहे, रात में ऐसा भयानक बन जाता, क्यों ऐसा होता, रात में पी के आता है, रात में पी के आता है, तो तारुफ आधा हुआ, बहुत अच्छा आदमी है लेकिन जब तक के पीता नहीं, ये क्या हो गया, अधूरा तारुफ हुआ। तो नफी और इखबार दोनों से जो है कमाल जाहिर होता है। अल्लाह के, मैं बहुत आसानी से समझाने की कोशिश कर रहा हूं, अल्लाह के बारे में अल्लाह ताला ने दोनों पहलू बयान किए कि अल्लाह ने बताया कि अल्लाह सारी खूबियों वाला है और अल्लाह सारे उयूब से पाक है, ये दोनों चीजें जब तक के सामने नहीं आती हैं किसी का सही तारुफ नहीं होता है। खूबियों का इकरार और सारे नकायस और कमियों का इनकार जब तक के नहीं हो कमाल दर्जे में तब तक के सही तारुफ नहीं हो सकता है। आयतुल कुर्सी इन्हीं दोनों औसाफ पर दोनों तरीकों से अल्लाह का तारुफ है, इसमें अल्लाह की सिफात का इकरार भी है, खूबियों का इकरार भी है, कमालात का इकरार भी है और मखलूक
के एतबार से अल्लाह के अंदर उन उयूब का इनकार भी है कि जो मकाम मखलूक को अल्लाह का दे देता है उनमें ये उयूब होते हैं, उनमें ये कमियां होती हैं, अल्लाह में वो कमी नहीं है, अल्लाह में वो कमी नहीं है जो माबूदों को दी जाती है, जो अल्लाह का मकाम माबूदों को इंसान देता है उनमें ये कमियां होती हैं, ताकि आदमी कंपेयर करके देख ले, अल्लाह के बारे में सोचे और उन लोगों के बारे में सोचे जिनमें से किसी न किसी को मकाम इंसान ने दिया है, कभी जिंदा को, कभी मुर्दा को, कभी किसी को, कभी पीर को, कभी नबी को, कभी वली को, किसी को, कभी बुत को, कभी पेड़ को, कभी चांद को, कभी सूरज को, कभी गले में लटके हुए तावीज को, किसी न किसी चीज को आदमी वो मकाम चाहे एक लम्हे के लिए दे देता है कि सारा शुक्र उसकी तरफ दिल का जाता है, दिल में पूरा भर जाता है शुक्र उसके लिए, सारा खौफ उसकी तरफ होता है। तो ये जो मकाम होता है उम्मीद और खौफ का, जो कि सिर्फ अल्लाह के लिए लायक है, इसलिए कि सारी खैर अता करने वाला भी अकेला अल्लाह है और सारी मुसीबतें भी सिर्फ अल्लाह ताला की तरफ से आती है और कोई नहीं देता है। इसलिए अल्लाह का ये तारुफ सही तौर से हमको हो जाए तो हमारे अकीदे की सलाह हो सकती है। आज के दर्स में मैं कोशिश करूंगा कि इख्तिसार के साथ अल्लाह के बारे में अल्लाह ने खुद क्या बतलाया और अल्लाह से बेहतर अल्लाह के बारे में और कौन बता सकता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सज्दे में एक मरतबा कहा, हज़रत आयशा फरमाती हैं, इब्न खुज़ैमा वगैरह में रिवायत है और अबू दाऊद वगैरह में भी है, आपने कहा ला उहसी सनाअन अलैक, ऐ अल्लाह मैं तेरी तारीफ का हक अदा नहीं कर सकता, मैं क्या तेरी तारीफ बयान करूं, अंत कमा नहीं था अला नफ्सिक, ऐ अल्लाह तू वैसे ही जैसा तूने अपनी तारीफ बयान की। यानी बंदा अल्लाह की क्या तारीफ बयान करे, अल्लाह की तारीफ जितनी बयान करे कम है, अल्लाह बंदे की तारीफ से हमेशा ऊपर होगा, इसलिए कि बंदे की तारीफ उसकी मारिफत के ताबे है और उसकी मारिफत हमेशा कम होगी अल्लाह के हकीकी वजूद उसकी जात और सिफात के मुकाबले में, क्योंकि अल्लाह ने अपने बारे में सब कुछ नहीं बताया है। इसीलिए एक हदीस में खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह से कहा अल्लाह मैं तेरे सारे नामों के वसीले से दुआ करता हूं, वो नाम जो तूने मखलूक पर जाहिर किए और वो जो तूने अपने गैब में छुपा के रखते हैं। बहुत से नाम अल्लाह के वो हैं जो कोई नहीं जानता, बड़े से बड़ा नबी भी नहीं जानता। शफात की हदीस में आपने खुद फरमाया अल्लाह की मैं तारीफ बयान करूंगा, इस वक्त मेरे जहन में नहीं कि मैं अल्लाह की क्या तारीफ बयान करूंगा, मुस्लिम के अल्फाज है, इस वक्त मेरे जहन में नहीं कि मैं अल्लाह की उस दिन क्या तारीफ बयान करूंगा कयामत के दिन, आप आज मैं वो नहीं जानता, आज मुझको इस्तेजार उसका नहीं है। तो अल्लाह ताला कैसा है अल्लाह से बढ़कर इसको कोई बयान नहीं कर सकता है। हाँ अल्लाह ने सिखाया अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आपने हमको समझाया, बेहतरीन तारुफ अल्लाह का कुरान और सुन्नत में मिलेगा, बेहतरीन तारुफ अल्लाह का कुरान और सुन्नत में हमको मिलेगा। आइए हम देखते हैं कि वो क्या आयत है और उसका क्या मतन है और उसका क्या हिस्सा है, 10 बातें इसमें अल्लाह ने बयान की है। अल्लाह ताला फरमाता है अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु, अल्लाह उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, अल हय्युल कय्यूम वो जिंदा है, अल हय अल कय्यूम वो अल कय्यूम है, मैं आगे समझाऊंगा अल कय्यूम क्या है, ला ताखुदुहु सिनतुन वला नौम उसको न ऊंग आग घेरती है न नींद, ला ताखुदुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ध, आसमानों में जो कुछ है और जमीन में जो कुछ है उसी का है, मन दल्लज़ी यशफ़ऊ इंदहु इल्ला बिइज़्निही, कौन है जो उसके पास किसी की सिफारिश करे सिवाय इसके कि खुद उसकी इजाजत हो, कौन है जो उसकी इजाजत के बगैर उसके पास किसी की सिफारिश करे शफाअत करे, यालमु मा बैन अयदीहिम व मा खल्फहुम वो जानता है उनके आगे क्या है उनके पीछे क्या है, वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा और वो यानी बंदे मखलूकात उसके इल्म में से किसी एक चीज का भी इहाता नहीं कर सकते सिवाय उसके बताने के सिवाय, जितना वो चाहे उतना ही इल्म उनको मिल सकता है, वसिअ कुर्सीयुहु समावाति वल अर्द उसकी कुर्सी छाई हुई है आसमानों पर और जमीन पर, वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा और उनकी हिफाजत से वो थकता नहीं है, उनकी हिफाजत आसमान और जमीन की उस पर भारी नहीं है, बोझ नहीं है, मुश्किल नहीं है,
يؤوده ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم, اور وہ العلی ہے العظیم ہے. اگر آپ گنیں, ابن کثیر کہتے 10 باتیں ہیں پورے ایک آیت میں, 10 باتیں اللہ کے بارے میں, 5 نام, 5 اللہ کی صفات, اور اسی کے ساتھ ساتھ انکار بھی اس کے اندر ہے. اس سے پہلے کہ میں آیت الکرسی کی تفسیر پر آؤں, 3 باتیں میں اس آیت کی فضیلت میں ذکر کروں گا جس کو آپ یاد رکھیں. نمبر 1, دنیاوی اعتبار سے اس میں فضیلت کیا ہے, اس آیت کی فضیلت دنیا میں اور آخرت میں قرآن کے مقابلے میں, قرآن کے بقیہ قرآن کے مقابلے میں. 2, اس آیت کے ذریعے سے آخرت میں جنت, اور 3, اس آیت کے ذریعے دنیا میں حفاظت. 3 چیزیں ہیں, فضیلت, جنت, حفاظت. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ سے پوچھا, میں بہت سارے متن حذف کر دوں گا تاکہ وقت ہمارے پاس کم ہے, اور یہ بہت مواد ہے, 26 پیج میرے سامنے ہیں. آپ نے پوچھا ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ سے, اے ابو المنذر, یا ابو المنذر, ان کی کنیت ہے, کہا کہ کون سی آیت قرآن میں سب سے اعظم ہے, اطول نہیں, اکبر نہیں, اعظم, سب سے عظمت والی آیت قرآن میں کون سی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب ایسا پوچھتے تھے, صحابہ ادب سے کہتے تھے, اللہ اس کے رسول ہی بہتر جانتے ہیں, کیونکہ ان کو معلوم ہوتا تھا پوچھتے ہیں پھر سکھاتے ہیں, تو بولنا کیوں جب سیکھنا ہے, تو اللہ اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں, ادب سے کہتے تھے. آپ نے پھر پوچھا, اے ابو المنذر, یا ابو المنذر, کون سی آیت قرآن کی سب سے عظمت والی ہے, سب سے زیادہ عظیم الشان آیت قرآن میں کون سی ہے؟ انہوں نے کہا, اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم. مسند احمد کی روایت میں, مسلم کے الفاظ ہیں, مسند احمد کی روایت میں کہا آیت الکرسی, آیت الکرسی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سینے پہ مارا اور کہا, اللہ تعالیٰ تیرا علم تجھ کو مبارک رکھے, اللہ تعالیٰ تیرا علم تجھ کو مبارک رکھے. یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سوال کے جواب میں اس جواب کو صحیح بتایا, اور صحیح بتانے کے ساتھ ساتھ ان کے علم کی قدر کرتے ہوئے, ان کے علم کی منزلت کو پہچانتے ہوئے, ان کے لیے مزید برکت کی اور علم کے مبارک ہونے کی دعا ان کے لیے دی. اس حدیث سے, اس کو امام مسلم نے اور احمد اور مختلف حدیث کی کتابوں میں حدیث موجود ہے, اس سے معلوم ہوا کہ یہ آیت قرآن کی سب سے زیادہ عظیم الشان آیت ہے. اس لیے خصوصاً کہ اس میں اللہ تعالی کی پہچان جامع کامل انداز میں بیان کی گئی. 2, اس آیت کے بارے میں جنت کا وعدہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من قرأ آية الکرسی دبر کل صلاة مکتوبة لم يمنعه من دخول الجنة الا ان يموت. اس حدیث کو امام نسائی اور ابن حبان نے روایت کیا ہے. جو آدمی ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے, اس کو جنت میں جانے سے موت کے سوا اور کوئی بیچ میں رکاوٹ نہیں, مرا جنت میں گیا. جو آدمی ہر فرض نماز کے بعد میں آیت الکرسی پڑھتا ہو, اس کو جنت میں جانے سے موت کے سوا اور کوئی بیچ میں بیریئر رکاوٹ نہیں ہے. تو اس حدیث سے معلوم ہوا کہ آیت الکرسی کا مستقلا اہتمام کرنا فرض نماز کے بعد میں, یہ انسان کے لیے جنت میں داخلے کا ذریعہ ہے. 3, دنیا میں حفاظت سب سے بڑے دشمن سے, وہ بھی ایسے ٹائم میں کہ پوری غفلت والا ہوتا ہے. دنیا میں سب سے خطرناک دشمن سب سے غفلت کی حالت. سب سے خطرناک دشمن کون ہے آپ کا پڑوسی؟ شیطان. شیطان سب سے خطرناک دشمن. سب سے غفلت کی حالت کون سی؟ نیند. نیند کی حالت میں, رات کے اندھیرے میں حفاظت آپ کو چاہیے. آپ ایک اپنے لیے سپاہی رکھیں, اس کا خرچہ آپ برداشت نہیں کر سکتے. فری میں اللہ کی طرف سے آپ کو ایک فرشتہ ملے گا. فرشتہ کیسا رہتا ہے؟ اب دنیا کا تو سوئے گا, سپاہی بھی سوتا, چوکیدار بھی اٹھتا بولتا جاگتے رہو, پھر تھوڑی دیر سے خاموشی کے ساتھ سو جاتا, کون دیکھتا اپنے کو. لیکن اللہ کی طرف سے حفاظت کرنے والا ملتا ہے کب؟ جب آدمی سوتے وقت میں جب بستر پر آئے اور آیت الکرسی پڑھ کے سو جائے. لمبی روایت ہے, میں تفصیل نہیں بتاؤں گا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے ایک مرتبہ, ایک آدمی جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو زکوٰۃ کے مال پر طے کیا تھا, رات میں پہرے داری کر رہے تھے,
एक आदमी आया चोरी करने लगा, पकड़ाओ। चोरी करता है, उसको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले जाता है। कहने बहुत गरीब आदमी, बीवी बच्चे भी मेरे बच्चे हैं और अयाल है और बहुत मुश्किल तकलीफ में हो, इसलिए आया, इसलिए चोरी कर रहा हूं। कहा देगा आइंदा नहीं करना, छोड़ दिए उसको। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, कहा रात का तेरा चोर क्या हुआ? कहा अल्लाह के रसूल उसने ऐसे ऐसा कहा, मजबूर है, परेशान हाल है। कहा कि वो फिर आएगा? कहते मैंने देखा जब आपने कहा फिर आएगा तो आएगा, वो फिर आया, फिर चोरी करने लगा, फिर पकड़ाए। कहा कि चोरी करता है, चल उसको ले जाता हूं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। उसने कहा बहुत मजबूर था इसलिए मैं ऐसा कर रहा हूं, अब नहीं आऊंगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुबह पूछा, रात का तेरा चोर क्या हुआ? यानी तेरा जिसको तूने पकड़ा था कैदी, तेरा उसका कैदी का क्या हुआ? कया उसका बहुत मजबूर था, परेशान हाल था, इस तरह से उसने कहा, इसलिए मैंने उसको छोड़ दिया। कहा वो झूठा है, वो फिर आएगा, वो फिर आएगा। उन्होंने कहा तीसरी मरतबा तो मैं और पक्का ध्यान दे के इंतजार किया उसका, वो फिर आया, फिर चोरी करने लगा। अब पकड़ा उसको, कहा बोलता नहीं आता नहीं आता, फिर आता, कल तो कहा था नहीं आएगा, फिर आया, अब तो जरूर ले जाऊंगा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। कहा नहीं, तुझको एक बात बताता हूं मैं, एक नफे की बात बताता हूं, अगर रात को तू बिस्तर पर जाए और आयतुल कुर्सी पढ़े तो रात को अल्लाह की तरफ से तेरे लिए एक मुहाफिज आएगा और रात भर तेरी हिफाजत करेगा शैतान के मुकाबले में, सुबह तक रात भर तेरी हिफाजत करेगा। इन्होंने कहा छोड़ दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, पूछा क्या हुआ तेरे कैदी? कहा अल्लाह के रसूल ने ऐसा ऐसा कहा और कहा कि एक फायदे की बात बताता हूं, मुझको छोड़ दे, तो मैंने छोड़ दिया। उसने ये बात बताई, आपने कहा सदका वह हुआ कदूब, उसने सच कहा हालांकि बहुत झूठा है वो। ए अबू हुरैरा मालूम कौन था? अल्लाह रसूल आलम, अल्लाह उसका रसूल बेहतर जानते हैं। आपने कहा वो शैतान था, शैतान था। तो कभी शैतान भी हक बात बोलता है और शैतान की भी हक बात का इनकार नहीं करना चाहिए, ये सुन्नत है। हक बात किसी की तरफ से भी आए उसका इकरार कर लेना चाहिए, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। तो इस हदीस से मालूम हुआ और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा सदका का, वो झूठा है लेकिन उसने क्या कहा? सच कहा कि अल्लाह की तरफ से एक मुहाफिज होता है रात भर जो आदमी बिस्तर पर जाते वक्त में आयतुल कुर्सी पढ़े। तो इस आयत की फजीलत दुनिया और आखिरत में है कि दुनिया में हिफाजत है और आखिरत में इसके जरिए से इंसान को जन्नत मिलती है अगर आदमी इसका पढ़ने का एहतमाम करे। बहरहाल इसको इमाम अल बुखारी ने अपनी सही में जिक्र किया है किताबुल वकाला में और दूसरे मकाम पर भी मुख्तसरन जिक्र किया है। अब हम आते हैं इस आयत के 10 अज्जा पर, 10 टुकड़ों पर कि इनमें क्या है। पहला टुकड़ा दावा है और बाद के 9 टुकड़े उस दावे की दलील है। पहला टुकड़ा वो सबसे अहम तरीन चीज है जिसके माने बगैर इंसान की निजात नहीं, और बाद के 9 हिस्से जो हैं वो उस मानने वाली चीज के लिए सपोर्ट है कि मानना आसान कैसे होगा जब ये समझ में आएगा। पहला हिस्सा तौहीद है और शिर्क से बचने का जरिया है और बाद के हिस्से इंसान को मखलूकात से अल्लाह की तरफ फेरने के लिए पैमाना है। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु, अल्लाह उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, उसके सिवा कोई माबूद नहीं। इस आयत के इस हिस्से में भी 2 हिस्से हैं, एक नफी और दूसरे इस्बात। हम अल्लाह के बारे में जब इकरार करते हैं ये नहीं कहते अल्लाह माबूद है, बल्कि हम कहते हैं अल्लाह माबूद है और कोई नहीं। तौहीद का मतलब अल्लाह के माबूद होने का इकरार नहीं होता है, तौहीद का मतलब अल्लाह के माबूद होने के इकरार के साथ बाकी सबके माबूद होने का इनकार होता है। सिर्फ अल्लाह माबूद है और कोई नहीं, इसका नाम तौहीद है। अल्लाह भी माबूद है ये तौहीद नहीं, अल्लाह ही माबूद है इसका नाम तौहीद है। इसीलिए अल्लाह ताला फरमाता है फअलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, सबसे पहली और सबसे अहम चीज जो बंदे के जानने के लिए जरूरी है वो ये कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। यही वो चीज है जो सारे नबियों की दावत है, यही वो चीज है जो जन्नत की चाबी है, इसके बगैर जन्नत में आदमी नहीं जा सकता है, यही वो चीज है जिसके बगैर आदमी की निजात नहीं हो सकती है। वमा अरसलना मिन क़ब्लिका मिन रसूलिन इल्ला नूही इलैही अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फअबुदून,
سورہ الانبیاء آیت نمبر 25 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے اے نبی آپ سے پہلے جو بھی رسول بھیجا ہر رسول کو ہم نے یہ دعوت دی, اس دعوت کے ساتھ اس پیغام کے ساتھ بھیجا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں تو تم میری ہی عبادت کرو, انہ لا الہ الا انا یعنی میرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں تو تم بس میری ہی عبادت کرو. اللہ کو لا الہ الا اللہ کے اقرار کے بعد لازم ہو جاتا ہے کہ اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کی جائے, کسی اور کو معبود تسلیم نہ کیا جائے. ایک طرف انسان کلمے کا اقرار کرے اور پھر سجدہ بزرگ کو کرے, پیڑ پودوں کے آگے ہاتھ پھیلائے اور مخلوقات سے ہونے کا یقین کرے, ان سے مسائل کے حل ہونے کے لیے ان کے نام کی نظر و نیاز کرے, یہ اس کلمے کے اقرار کے تقاضے کو پورا نہیں کر رہا ہے. انہ لا الہ الا انا فاعبدون کہ میرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں تو پھر میری ہی عبادت کرو کسی اور کی نہیں. لا الہ الا اللہ کے تقاضے کا اقرار کے تقاضا یہ ہے کہ اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت انسان نہ کرے. یہ سارے نبیوں کی دعوت ہے, سارے نبیوں کی مشترکہ دعوت اگر آپ دیکھیں تو وہ لا الہ الا اللہ ہے. یہ ایسا کلمہ ہے جس کی گواہی خود اللہ تعالیٰ دیتا ہے, شہد اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکہ واولو العلم قائما بالقسط. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اللہ اس بات کا گواہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, اور اللہ کے فرشتے اور علم والے سب کے سب اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. سورہ آل عمران آیت نمبر 18 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, یعنی اللہ تعالیٰ خود اس بات کا گواہ ہے, اور اللہ سے بڑھ کے کس کی گواہی ہو سکتی ہے؟ لیکن اللہ تعالیٰ کا قول, اللہ تعالیٰ جب کچھ کہتا ہے تو دلیل بھی دیتا ہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس سورت میں, اس آیت میں اپنے معبود ہونے کے اعتبار سے دلائل دیے, تاکہ بندوں کے اوپر اتمام حجت ہو جائے, کوئی انکار کرنے والا انکار نہ کرے, کوئی شک میں پڑا رہنے والا شک نہ کرے, جس کو کنفیوژن نہ ہو خالق اور مخلوق میں کس کو چنے, جس کے لیے التباس اور اشتباہ کچھ باقی نہ رہے. اللہ تعالیٰ یہ جو کلمہ ہے یہی وہ کلمہ ہے جس کے ذریعے سے ذنون یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں جب انہوں نے اسی کلمے سے اللہ کو پکارا تو اللہ نے اس مچھلی کے پیٹ سے ان کو باہر نکالا. اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے قرآن کریم میں سورہ الانبیاء آیت نمبر 87-88 میں, وَظَنُّونَ اِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَلَّن نَقْدِرَ عَلَيْهِ. ذنون یعنی یونس علیہ السلام قوم کو دعوت دی, قوم نے نہیں مانا, قوم پر عذاب آنے کے پہلے قوم سے نکل گئے اور لمبا قصہ ہے مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے. وَظَنُّونَ اِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا جب غصے اور غم میں وہ اپنی قوم سے نکلے, وَظَنَّ أَلَّن نَقْدِرَ عَلَيْهِ اور ان کا گمان یہ تھا کہ ہم اس کو پکڑیں گے نہیں, اس کے بدلے میں ان کی گرفت نہیں کریں گے, لیکن کیا ہوا, اللہ تعالیٰ نے مچھلی کے پیٹ میں پہنچا دیا. سمندر کا اندھیرا, مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا اور رات کا اندھیرا, اندھیریوں میں اللہ تعالیٰ نے پہنچا دیا. فنادا فی الظلمات ان لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اندھیریوں میں اللہ کو پکارا کہ اللہ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, تو پاک ہے, میں ہی ظالموں میں سے تھا. اللہ کی پاکی کا اقرار اور اپنے ظالم ہونے کا اقرار اور اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے, اس کا اقرار جب انہوں نے کیا, اس کلمے کا اقرار کیا, تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فاستجبنا لہ, ہم نے ان کی دعا کو سن لیا. مچھلی کے پیٹ سے پکار رہے ہیں, سمندر کے اندر سے پکار رہے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فاستجبنا لہ, ہم نے اس کی دعا کو سن لیا. ونجیناہ من الغم, اور غم سے ان کو نجات دی. وکذلک ننجی المؤمنین, کوئی یہ نہ کہے یہ خاص ہے یونس علیہ السلام کے لیے. اللہ تعالیٰ فرماتا وَكَذَلِكَ نُنجِ الْمُؤْمِنِينَ, ایسے ہی ہم نجات دیتے ہیں ایمان والوں کو, یہ سارے ایمان والوں کے لیے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حاکم کی ایک روایت میں فرمایا کہ جو بھی مصیبت میں اس کو پڑھے, اللہ کو اس سے پکارے, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, اللہ اس مصیبت سے اس کو نجات دے گا. ہاں اخروٹ پہ کیما پاؤ پہ سب کو جمع کر کے نہیں, بلکہ خود ایک انسان جس کا پیٹ دکھ رہا ہے وہی اللہ کو پکارے, کرائے کے لوگوں کو اس طرح سے پڑھنے والا نہ بنائے, اور کھانے کی شوق میں کھانے کے لیے آدمی پڑھ لیتا ہے تو ایسا نہیں. لیکن یہی کلمہ جب فرعون نے پڑھا, لیکن وقت نکل چکا تھا اور عذاب دیکھ لیا تھا, تو اللہ نے اس سے قبول نہیں کیا.
यानी फिरौन जो कहता था अना रब्बुकुम अला, मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूं, उसकी भी अकल ठिकाने आ गई जब अल्लाह ने उसको उसके औकात दिखाए। अल्लाह ताला कुरान करीम में सूरह यूनुस आयत नंबर 90 से 91 तक दो आयतें हैं, अल्लाह ताला फरमाता है हत्ता इदा अदरकहुल गरक, जब डूबने का वक्त आ गया, फिरौन ने देख लिया कि डूब जाएगा अभी, काला आमंतु अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लज़ी आमनत बिही बनू इसराइल, तकबुर तकबुर ही होता है, नाम लेके नहीं बोल रहा है। जब डूबने का वक्त देख लिया फिरौन ने, देखा कि अब डूब जाएगा, कि ना मैं ईमान लाता हूं उस पर जिस पर बनी इसराइल ईमान लाए। अल्लाह बोल सकता था लेकिन क्या कह रहा है, बनी इसराइल जिस पर ईमान लाए ना, मैं भी उस पर ईमान लाता हूं, वह अना मिनल मुस्लिमीन, और मैं फरमा बरदार इस्लाम ले आता हूं। अल्लाह ने उसको कबूल नहीं किया। अल्लाह ने फरमाया आल आन अभी वक़द आसैता मिन क़ब्ल, और इससे पहले तो तू नहीं मानता था, इससे पहले तो तू इनकार में पड़ा हुआ था, वकुंता मिनल मुफ्सिदीन, और फसादियों में से तू था, फसाद करता था जमीन पे, अब मानता है, अब तो अजाब देख लिया आपने, टाइम खत्म हो गया। तो ऐसा भी इकरार करता है जब अल्लाह की पकड़ और कुदरत को देख लेता है। फिरौन से बढ़ के कौन ताकत वाला तारीख में हो सकता है, लेकिन फिरौन का आखिरी वक्त आप देखें, आखिरी वक्त उसका अपने इनकार और अल्लाह के इकरार पर था, लेकिन वो वक्त अल्लाह का टाइम लिमिट खत्म होने के बाद था, एग्जाम का टाइम खत्म हो गया, अब लिख के फायदा नहीं, अब मार्क्स नहीं मिलेंगे, अब बोल के फायदा नहीं। तो फिरौन ने भी आखिर वक्त में इकरार किया इस बात का, ये वो इकरार है जो अच्छे अच्छों को मानना पड़ेगा आखिरत में। इंसान की सआदत और कमाल यह है कि वो वक्त खत्म होने से पहले, कयामत की घंटी से पहले उसको मान ले, सूर फूंकने से पहले, मलकुल मौत के आने से पहले, हलक में रूह आ जाने से पहले, गरगर गरगर करने से पहले आदमी इसको मान ले, तब उसकी निजात है। मानना तो सबको है, मानना तो सबको है, एक वो मानना है जो इज्जत वाला मानना है, इम्तहान की मुद्दत में मानना है, एक मानना वो है जो जिल्लत के साथ मानना है, जो इम्तहान का वक्त खत्म होने के बाद मानना है। तो ये वो कलिमा है जो अच्छे अच्छों को मानना पड़ता है, और ये वो कलिमा है जिसके बगैर इंसान अल्लाह के नजदीक अच्छा नहीं बन सकता है। ये अल्लाह की तरफ से वो दावत है जिसके माने बगैर इंसान की निजात नहीं है। ये सबसे बड़ा दावा है, सबसे अफजल अल्लाह की तारीफ अगर कोई कर सकता है, सबसे अफजल तरीन अल्फाज में अल्लाह का जिक्र अगर कोई कर सकता है, तो वो ला इलाहा इल्लल्लाह है। इसीलिए तिर्मिजी की एक हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अफजल जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह, सबसे अफजल जिक्र क्या है, अल्लाह को याद करने का तरीका क्या है, वो जो अल्लाह को सबसे ज्यादा पसंद, जो बंदे पर सबसे ज्यादा लाजिम, जिसमें इंसानों की हर नस्ल अक्सरियत गुमराह हुई, जो सबसे ज्यादा याद रखने की चीज है और सबसे अजीम शान बात है, वो ला इलाहा इल्लल्लाह है। अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। जो इकरार बंदे की पैदाइश का मकसूद है, वमा खलक्तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, मैंने जिन्नात और इंसान को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया है, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, इसके बगैर इंसान की निजात है। ये वो बात है जो अल्लाह बंदों से मनवाना चाहता है। अल्लाह की कोई जरूरत नहीं है, नहीं माने नहीं माने, अल्लाह माबूद है, लेकिन बंदा अपनी जहालत में अगर उसको सही तौर से नहीं बताया गया तो अल्लाह को छोड़ के मखलूकात में फंस जाएगा और नुकसान उसी का होगा। और अल्लाह ताला रहम वाला है, अल्लाह ताला रहीम है, अल्लाह ताला करीम है, अल्लाह की रहमत का तकाजा है कि अल्लाह ताला बंदे को सब कुछ बतला दे, बंदे को ठोकर खाने से बचाए, बंदे को गड़े में गिरने से बचाए, जहन्नम में जाने से उसको बचने का रास्ता बतला दे। अल्लाह की रहमत का तकाजा है कि भूख जिसने बनाई है उसने, प्यास बनाई है उसने, उसके बाद पानी और खाना भी उसने दिया है। बंदे की तकलीफ दुनिया की जो पूरी दूर करता है, दुनिया की तकलीफ दूर करने का रास्ता जिसने बंदे को सिखाया, क्या वो आखिरत की तकलीफ दूर करने का जरिया इंसान को नहीं बताएगा? दुनिया की नेमतें जिसने बंदे को दी, जिसका रास्ता बंदे को बताया, जिसने चिड़िया को बताया उड़ के कैसे अपना रिस्क लेते हैं, जिसने मछली को बताया कैसे तैरा जाता है, कैसे मकसूद तक पहुंचा जाता है, जिसने एक पैदा होने के बाद फौरी तौर पर
मां के सीने से लगकर दूध पीना जिसने सिखा ट्रेनिंग के बगैर, वो जन्नत का रास्ता न बताए ये हो ही नहीं सकता है। वही अल्लाह है जिसने बंदे को सिखाया कि देख ये तेरी नजात के लिए सबसे ज्यादा लाजिम है, और इतना वाज़े अल्फाज में बतला दिया कि बंदे के लिए उसका मानना आसान हो जाए और जन्नत में जाना आसान हो जाए। कामयाब वो है जो अल्लाह की सही मारिफत हासिल करे, और नाकाम वो है जो अल्लाह ताला को न पहचाने। सब कुछ पहचान के भी नहीं पहचानना अल्लाह को सबसे बड़ी नाकामी है। अल्लाह ताला फरमाता है अल्लाह ला इलाहा इल्ला हु, अल्लाह उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। तो ये मकाम किसको दिया जाना चाहिए? क्या हर एक को दिया जा सकता है? माबूद का मकाम सिर्फ और सिर्फ अल्लाह उसका हकदार है, अल्लाह के सिवा किसी और के लिए मकाम नहीं है। क्यों ऐसा? दूसरा क्यों नहीं? आसमान क्यों नहीं, इतना बड़ा आसमान? जमीन क्यों नहीं? सूरज क्यों नहीं? चांद क्यों नहीं? नबी क्यों नहीं? फुला क्यों नहीं? फुला क्यों नहीं? माँ बाप क्यों नहीं? खुद इंसान क्यों नहीं? अल्लाह का मकाम, माबूद का मकाम सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए है। उसकी वजूहात क्या है? माबूद कौन होना चाहिए? अल्लाह ताला ने इस आयत के इन हिस्सों में ये बात बतलाई। सबसे पहला वस्त, सबसे पहली शर्त माबूद बनने की यह है कि वो जिंदा हो। जिंदा ही नहीं है तो शऊर ही नहीं है, मालूम ही नहीं कुछ, मुर्दा है, बेजान है, माबूद बनने के लायक नहीं। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अल हय्युल कय्यूम, अल हय्युल कय्यूम, जो जिंदा है और अल कय्यूम है। हयात और कय्यूमियत ये दो चीजें लाजमी चीजें हैं माबूद बनने के लिए। लेकिन हयात, अल्लाह की हयात कैसी और मखलूक की हयात कैसी? मखलूक की हयात, हयात से पहले आदम है और हयात के बाद मौत है। ये दो के बीच में मखलूक फंसी हुई है। पहले नहीं था, पैदा हुआ, जिंदा है, मर जाएगा। तो ये हयात दो चीजों के बीच में है, एक आदम नहीं था और उसके बाद मौत नहीं रहेगा। अल्लाह ताला के बारे में ऐसा नहीं है। हुवल अव्वल वल आखिर, अल्लाह की हयात वो पहला और आखिरी है। कुछ नहीं था वो था, कुछ नहीं रहेगा वो रहेगा। वतवक्कल अलल हय्य अल्लज़ी ला यमूत, तो ऐसी जात पर तवक्कुल कर जो जिंदा है जिसको मौत नहीं है। गैर मसबूकुम बिल अदल, बिल अदल, जो ऐसा है कि वो अदम उसके लिए नहीं है, पहले नहीं था, ऐसा नहीं, हमेशा से है, और जिसके लिए अल्लज़ी ला यमूत, जिसको मौत नहीं है। अब उसमें से वो लोग निकल गए जो मुर्दा है, लकड़ी, पत्थर, पेड़, पौधे, जिनमें हयात नहीं है, जिनमें हयात नहीं है, ये उसमें से निकल गए। सारे पत्थर के बुत इसमें से निकल गए, माबूद बनने का हक नहीं रखते। क्यों? इसलिए कि ये जिंदा ही नहीं है। और वो भी उसमें से निकल गए जो मर चुके हैं, फिर कब्र वाले बाबा, बाबा नबी, वली और जितने हैं जिनको मौत आ चुकी है, जिनको मौत आ चुकी है, जिनको मौत आई, वो भी इसका हकदार नहीं है। माबूद का हकदार वो है जो हयात वाला हो और जिसकी हयात मौत वाली हयात ना हो। देखिए, इन्हें पहले इसमें पूरा फिल्टर हो जाता है। अल हय्युल कय्यूम, और बताइए जो माबूद हो उसमें हयात ना हो, आप जिंदगी भर इबादत कर रहे हो, उसमें जान ही नहीं है, उसमें हयात ही नहीं है, उसको क्या मालूम आप इबादत कर रहे हैं? वो खुद हयात वाला होना चाहिए। और जो मर जाए, आप पुकार रहे हो तो मर गया और आप समझ रहे नहीं मरा। अब बताइए, आप उसको पुकार रहे हैं जिसको मौत आ चुकी है, वो खुद अपने आप को नहीं बचा सकता है, अपने वजूद को नहीं बचा सकता है, वो आपको क्या बचा सकता है? जो अपने वजूद की हिफाजत नहीं कर सकता, उसको मौत आती है, उसके वजूद में बका नहीं है, इस्तिमरार नहीं है, दवाब नहीं है, वो आपके वजूद की हिफाजत क्या कर सकता है? तो माबूद बनने का मकाम सिर्फ उसको मिलेगा जिसकी हयात अबदी है और जिसकी हयात मौत वाली हयात नहीं है, जिसके बाद मौत नहीं है, और जिसकी हयात किसी और चीज पर मबनी नहीं है। अल कय्यूम, हयात ऐसी, अल्लाह ताला खुद कुरान करीम में फरमाता है कुल्लु मन अलैहा फान
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام. سورہ الرحمن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے زمین پر جتنے ہیں ان سب کے لیے یہ سب فنا ہونے والے ہیں اور باقی رہے گا تو تیرے رب کا چہرہ جو جلال اور اکرام والا ہے. سب کے سب فنا ہونے والے, نبی ولی پیر اور بڑے سے بڑا چھوٹے سے چھوٹا بادشاہ غریب امیر سب فنا ہونے والے, سب کے سب ختم ہو جائیں گے اور ایک باقی رہے گا اور وہ کون ہے؟ وہ صرف اور صرف اللہ ہے. تو جس کے لیے فنا ہے اس کے لیے معبود کا مقام نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دعا میں اللہ کو انہی الفاظ سے پکارا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے ان النبی, ابن عباس کہتے ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یقول اعوذ بعزتک الذی لا الہ الا انت الذی لا يموت والجن والانس يموتون. میں اس ذات کی عزت کے وسیلے سے دعا کرتا ہوں جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے, جو مرتا نہیں ہے, الذی لا يموت جس کے لیے موت نہیں ہے, اور جن اور انسان تو مر جاتے ہیں, جن اور انسان مر جاتے ہیں, سارے انسانوں کے لیے موت ہے, جو انسان ہے اس کے لیے موت ہے, لیکن اللہ اس کے لیے موت نہیں ہے. کسی کی پیدائش کا دن اور موت کا دن منانا خود اس بات کی دلیل ہے کہ اس کا وجود باقی نہیں ہے, یہ نہیں تھا اور نہیں رہے گا یا نہیں رہا. اللہ تعالی ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا. اللہ تعالی قرآن کریم میں فرماتا ہے والذین یدعون من دون اللہ لا یخلقون شیئا وہم یخلقون. جو اللہ کے سوا جن کو تم پکارتے ہو, اللہ کے سوا شرک کرنے والے جن کو پکارتے ہیں, وہ کسی چیز کے خالق نہیں ہیں بلکہ خود پیدا کیے گئے ہیں. اور اموات غیر احیاء, وہ مردہ ہیں, اموات ہیں, زندہ نہیں ہیں, زندہ نہیں ہیں. وما یشعرون ایان یبعثون, اور ان کو تو یہ بھی شعور نہیں ہے کہ ان کو کب زندہ کر کے واپس کھڑا کیا جائے گا. اللہ کے سوا جتنے ہیں مخلوق ہیں اور کسی چیز کے خالق نہیں ہیں, مردہ ہیں, زندہ نہیں, اموات ہیں. اموات میں غیر احیاء اپنے آپ آ جاتا ہے, لیکن اللہ نے کیا بتلایا, وہ مردہ ہیں زندہ نہیں ہے, تاکہ اشتباہ باقی نہ رہے کہ مردہ رہ کے بھی زندہ ہے. وہ اموات ہیں, احیاء نہیں ہیں, اور ان کو تو یہ بھی نہیں معلوم, ان کو تو اس کا بھی شعور نہیں کہ ان کو کب زندہ کیا جائے گا. تو جتنے بھی اللہ کے سوا ہیں یہ سب کے سب یا تو مر چکے ہیں, فنا ہو چکے ہیں, یا تو ان کے وجود میں پہلے, ابھی کوئی مثلا کوئی زندہ ہے بابا, بولے تو کوئی مرے نہیں, زندہ ہے بابا ہمارے, تو کوئی پیدا ہوئے کہ نہیں ہوئے, پہلے تھے نہیں. تو اللہ کی حیات ہمیشہ سے زندہ اور ہمیشہ زندہ رہے گا, اللہ کے سوا ایسا کوئی نہیں ہے. القیوم کے کیا معنی ہے؟ القیوم میں دو معنی ہے. قیوم کا لفظ قام سے ہے, قیام سے ہے. قائم بنفسہ قائم علی غیرہ, دو معنی اس میں پائے جاتے ہیں. یاد رکھیں, دیکھیے قرآن کی آیت ہے, قرآن کا علم سب سے بڑا علم ہے, اس کو سیکھنا ضروری ہے. قیوم کے دو معنی ہوتے ہیں لغت میں, ایک وہ جو خود قائم ہے, بغیر کسی کے قائم رکھے, اس کا وجود کسی سپورٹ کے بغیر خود موجود ہے, اور دو قائم علی غیرہ, دوسروں کو قائم رکھنے والا اور دوسروں کی نگرانی کر کے ان کے وجود کو قائم رکھنے والا, اس کو القیوم کہا جاتا ہے. جو کسی کی محتاجی والا نہیں ہے, جو کسی کا محتاج نہیں ہے, لیکن سب اپنے وجود میں اپنی حاجات میں اس کے محتاج ہیں. اسی سے الصمد بھی اسی کے معنی کا لفظ ہے. القیوم, الحی القیوم, جو محتاج ہو معبود نہیں بن سکتا ہے, یہ معنی ایک لیجیے. معبود کون ہے, کون بننے کا حق رکھتا ہے؟ جو کسی کا محتاج نہ ہو اور سب اس کے محتاج ہیں. جو کسی کا محتاج ہے وہ معبود نہیں بن سکتا ہے. جو قائم نہیں ہے دوسروں کے اوپر, دوسروں کی نگرانی نہیں کر رہا, اس کو نہیں معلوم دوسروں کا کیا حال ہے, بتائیے, پکار رہا ہے اور نہیں معلوم اس کو کہ بندے کا کیا حال ہے, تو ایسا کوئی معبود بن سکتا ہے؟ نہیں. رات میں اٹھ کے عبادت کر رہا ہے, کشتی میں سوار ہے, مدد کے لیے پکار رہا ہے, اور قیوم نہیں ہے, اس کو معلوم ہی نہیں کیا ہو رہا ہے, مخلوقات کی حاجات کو جانتا نہیں ہے, بلکہ خود محتاج ہے, تو ایسا معبود بننے کا حق نہیں رکھتا ہے. تو دوسری صفت اللہ کے بارے میں اللہ نے دوسرا نام بتلایا اپنا. یہ دو نام اللہ کے ہیں, الحی القیوم, جو زندہ ہے, اولا تو حیات اس کی ہے,
دوسرے یہ کہ اس کی حیات کسی اور پر مبنی نہیں ہے، اس کی زندگی عام طور سے زندگی کسی نہ کسی پر ڈپینڈ ہوتی ہے، اللہ کی حیات کسی پر مبنی نہیں ہے، وہ القیوم ہے، وہ خود قائم ہے کسی کے قائم رکھے بغیر، اور سب کے سب اس کے اوپر قائم ہیں، سب کے سب اس کے محتاج ہیں، سب کا نگراں وہ ہے. اسی لیے اللہ تعالی خود قرآن کریم میں فرماتا ہے یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ، اے لوگو تم سب کے سب اللہ کے آگے فقیر ہو، واللہ هو الغنی الحمید، اللہ تعالی ہے جو غنی ہے اور حمید ہے، اللہ ہے غنی اور کوئی غنی نہیں ہے، سب کے سب بھکاری اللہ کے آگے. ہمارے اوپر لیبل کیا ہے؟ بھکاری، فقیر، کچھ نہیں ہمارے پاس، خالی ہاتھ آئے خالی ہاتھ گئے، بھکاری، خالی ہاتھ پیدا ہوا خالی ہاتھ گیا دنیا سے، خود اپنا مال لے کے نہیں جا سکتا، اپنا مال جیب میں ہاتھ ڈال کے نکال رہے نلاتے ڈیم پہ بیٹھ ہے، ایسا کوئی نکالا تو ہاتھ ڈالنے دے، اولاد کو بھی نہیں ڈالنے دے گا، کیا کر رہا، میری جیب میں تیرا ہاتھ، ایسا کیسا، جیب میری ہاتھ تیرا، ایسا نہیں ہو سکتا، میری جیب میں میرا ہاتھ دوسری کسی کا ہاتھ جانے کی کیا مجال ہے. لیکن وہی آدمی اس کی جیب میں ڈال کے سب نکالا جا رہا ہے، زیور نکالے جا رہے، سونا بھی پہنتا تھا وہ بھی نکالا جا رہا ہے، انگوٹھی نکال دے، شادی کی انگوٹھی سب نکال دی. تو دنیا میں انسان کا یہ حال ہے، محتاج ہے، انسان محتاج ہے، اپنے وجود میں محتاج، اور دنیا میں اس کی حاجتیں ہیں. اللہ تعالیٰ کسی کا محتاج نہیں ہے، جو محتاج ہو معبود نہیں بن سکتا ہے، اس کو یاد رکھیے، جو محتاج ہو کھانے کا. اسی لیے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اللہ نے بتلایا کہ جو ان کو معبود بناتے ہیں کتنے کمزور ہیں، کہا کہ کانا یاکلان الطعام، عیسیٰ علیہ السلام اور ان کی والدہ ان کی ماں مریم دونوں کھانا کھاتے تھے، کھانا کھاتو کیا، کھانا کھاتے تھے، ڈپینڈ تھے کھانے کے اوپر، اپنے وجود کو باقی رکھنے کے لیے کھانا کھانا پڑتا تھا، کھانا پیٹ میں جاتا تھا، بھوک مٹتی تھی، اور اس کے بعد ان کو کمزوری ان کی دور ہوتی تھی، اور زندگی کے دوام کے لیے، حیات کے دوام کے لیے وہ کسی نہ کسی چیز پر ڈپینڈ رہتے تھے. انسان زندہ ہے، سانس لینا پڑتا، کھانا کھانا پڑتا، پانی پینا پڑتا، سردی گرمی سے بچانا پڑتا، بیماری میں دوائی کھانی پڑتی ہے، یہ سب کرنا پڑتا ہے تو زندہ ہے. اللہ کے لیے ان چیزوں کی حاجت نہیں ہے. الحی القیوم، وہ زندہ ہے اور القیوم ہے، کسی چیز کا محتاج نہیں، اس کی حیات کامل ہے، کسی چیز پر ڈپینڈ نہیں ہے. لیکن وہ ایسا ہے کہ سب کے سب، اس کے بغیر کسی کی گاڑی چل نہیں سکتی ہے، اس کے بغیر کوئی حیات باقی نہیں رہ سکتی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ الانعام میں وَهُوَ يُطْعِمُ وَلَا يُطْعَمُ، وہ کھلاتا ہے کھاتا نہیں ہے، کھلایا نہیں جاتا ہے، اللہ تعالیٰ دوسروں کو کھلاتا ہے لیکن اللہ کو کوئی کھلاتا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ دوسروں پر قائم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا میں کہا کرتے تھے جب آپ تہجد میں اٹھتے تھے، بخاری اور مسلم کی روایت ہے، آپ کہتے اللہم لک الحمد انت قیم السماوات والارض ومن فیہن، اے اللہ تیرے لیے ساری تعریف ہے، آسمانوں میں اور زمین ان دونوں کا اور ان کے اندر جو کچھ ہے، ان سب کا قائم رکھنے والا تو ہے. آسمانوں کا قائم رکھنے والا کون؟ اللہ تعالی. زمین کا قائم رکھنے والا کون؟ اللہ اکیلا ہے. ان کے بیچ میں جو کچھ ہے، ان سب کا قائم رکھنے والا اللہ ہے. تو قیوم کے معنی وہ جو خود قائم ہو، جو کسی کا محتاج نہ ہو اور سب اس کے محتاج ہو. آپ بتائیے ایسا کون ہے؟ آپ جتنے لوگوں کی عبادت کی جاتی ہے، کہیں نہ کہیں وہ اس صفت سے نکلا ہوا آپ کو دکھائی دے گا. کسی نہ کسی کا وہ محتاج ہے. وہ کچھ کھاتا تھا، وہ کچھ پیتا تھا، اس کو لباس کی ضرورت تھی، اس کی حاجات تھی، کبھی نہ کبھی بیمار پڑا. بابا بیمار پڑے، بابا سے مل نہیں سکتے، کیوں؟ بابا کی تھوڑی طبیعت خراب ہے، بزرگ وفات ہو گئی، دنیا کے اندر مسائل ان کے. قیوم وہ ہے کہ جو خود قائم ہو، کسی کا محتاج نہ ہو لیکن سب اس کے محتاج ہو، اس کو قیوم کہا جاتا. اللہ کے سوائے مرتبہ کسی اور کا نہیں ہے. الحی القیوم، الحی القیوم، دو صفت وہ ہیں، اللہ کے دو نام وہ ہیں کہ جس کے ذریعے سے اللہ کو پکارا جائے. اس کی فضیلت دیکھیے کیا ہے، یہ جو دو لفظ ہیں الحی القیوم، اس کی فضیلت یہ ہے کہ اگر آدمی کو کوئی بھی مسئلہ ہو،
اور اللہ کو پکار کے مسائل کو حل کرنا ہو, اگر ان دو ناموں سے پکار کے اللہ سے بندہ مانگے, اللہ اس کی دعا کو ضرور قبول کرتا ہے. اللہ کو اتنے پسند ہے نام کہ ان ناموں سے پکارنے والا کبھی محروم نہیں رہے گا. ابو داؤد کی ایک روایت ہے, ترمذی نسائی نے بھی اس کو روایت کیا ہے, اللہ کے نبی انس رضی اللہ عنہ فرماتے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم بیٹھے ہوئے تھے, ایک آدمی نماز پڑھ رہا تھا, اس نے نماز پڑھی, رکو کیا, دیکھیے, اور اتحیات میں جب بیٹھا تو اتحیات پڑھ کے اس نے اللہ سے دعا کی, اور اس دعا میں کچھ مخصوص الفاظ کے ساتھ اللہ کو پکارا. وہ کیا الفاظ ہیں؟ اس نے کہا, اللہم انی اسألک بأن لک الحمد, اے اللہ میں تجھ سے مانگتا ہوں اس بات کی بنیاد پر کہ صرف تیرے لیے تعریف ہے, بأن لک الحمد, حمد تیرے لیے, لا الہ الا انت, تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے, المنان, تو منان ہے, بہت عطا کرنے والا ہے, بدیع السماوات والارض, آسمان و زمین کا عدم سے وجود میں لانے والا, نہیں تھے بنایا تو نے اس کو, یا ذا الجلال والاکرام, اے جلال والے, اے اکرام والے, اے شرف والے, اے اونچے, یا ذا الجلال والاکرام, یا حیو یا قیوم, اے زندہ, اے قیوم, انی اسالک, میں تجھ سے سوال کرتا ہوں, میں تجھ سے مانگ رہا ہوں, مجھ کو چاہیے, انی اسالک, میں تجھ سے سوال کرتا ہوں. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, صحابی کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اپنے صحابہ سے, تدرون بما دعا, معلوم ہے تم کو اس نے کیا دعا کی ہے, کتنی بڑی دعا اس نے کی ہے؟ قالوا اللہ ورسوله اعلم, صحابہ نے کہا اللہ اس کا رسول ہی زیادہ بہتر جانتے ہیں. قال والذی نفسی بیدی, اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, لقد دعا اللہ باسمہ العظیم, اس آدمی نے اللہ کو اللہ کے عظیم نام سے پکارا ہے, الذی اذا دعی به اجاب و اذا سئل به اعطا, ایسے نام سے اللہ کو پکارا ہے کہ جس سے اللہ کو اگر دعا کی جائے اللہ دعا کو قبول کرتا ہے, اور اللہ سے کچھ مانگا جائے تو ضرور عطا کرتا ہے. یہ جو الفاظ ہیں, یا حیو یا قیوم, اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی جب آپ کو کوئی مسئلہ آ جاتا, انس بن مالک کہتے ہیں کہ آپ کو جب کوئی مسئلہ آتا, اذا قربہ امر قال یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث, اے حی, اے زندہ, اے قیوم, تیری رحمت سے میں تجھ سے استغاثہ کرتا ہوں, تیری رحمت کے لیے میں تجھ سے فریاد کرتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہی ناموں سے اللہ کو پکارا کرتے تھے. یہ فضیلت ہے, یہ پہلا تعارف اللہ نے اپنا کرا ہے. توحید کے بعد, لا الہ الا اللہ کے بعد, اللہ نے پہلی بات اپنے بارے میں کیا فرمائی؟ کہ وہ زندہ ہے اور قیوم ہے, محتاج نہیں ہے, اپنے وجود میں محتاج نہیں کسی کے لیے, اور سارے اپنے وجود اور حاجات میں اس کے محتاج ہیں. یہ پہلی دو چیزیں ہی کافی ہیں, سب کا معاملہ زیرو ہو جاتا ہے. اللہ کے سوا سارے معبود کے مقام سے اپنے آپ ہٹ جاتے ہیں کہ ان کی حیات بھی ناقص, اور ان کے دنیا کے اندر ان کی استغنا بالکل مفقود, پورے کے پورے وہ اللہ کے اور دوسروں کے مخلوقات کے محتاج ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد مزید آگے کہا کہ اس حیات کی اور جو ہے قوت اور اس حیات کا کمال کیا ہے. اللہ کی زندگی, مخلوق کہے گے ہم زندہ ہیں نا, ٹھیک ہے, تھوڑی دیر میں معلوم پڑتا کیا ہے. اسی لیے کئی لوگ جا کے منہ دھو کے آ رہے, کیا ہو رہا, بیٹھے بیٹھے کیا ہوتا کیا معلوم, آدمی بیٹھ رہا ہے اچانک کچھ ہو جاتا ہے, گردن اپنے آپ جو ہے نیچے چلی جاتے, آدمی کو پلک جھپکتا ہے, آدمی زندہ ہے نا, کوئی آدمی اس کو جگائے اپنی, زندہ ہے نا میں. حیات کا نقص, ایک آدمی مر جاتا ہے, بے حس ہو جاتا ہے, نہیں معلوم, پھر اس کو کاٹو پھاڑو چیرو کچھ بھی کرو کچھ نہیں ہوتا ہے. لیکن ایک چھوٹی جو ہے موت ہوتی ہے جو نیند, اسی لیے جاگنے کے بعد کیا پڑھتے ہیں ہم نیند سے, الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا, تمام حمد اس کے لیے جس نے ہم کو مرنے کے بعد زندہ کیا. ایک چھوٹی موت ہے جو ہر آدمی پر روزانہ طاری ہوتی ہے, یہ حیات کی کمزوری ہے, حیات کا نقص ہے کہ ایک انسان ہوش و حواس کو کھو دے. اللہ تعالی کی حیات کا کمال یہ ہے کہ وہ زندہ ہے, اور اس کی زندگی ایسی ہے, اس کی حیات ایسی ہے
कि उसको नींद भी नहीं आती है, बड़ी मौत तो दूर, छोटी मौत भी उसके लिए नहीं है। और छोटी मौत तो दूर उसके लिए, तो थोड़ी देर का पलक झपकने के बकदर भी अल्लाह के लिए ऊंग भी नहीं है। इसलिए कि नींद और ऊंग में फर्क यह है कि नींद जो है इख्तियार से होती, चलो बाबा सोने का टाइम हो गया, बिछाओ और उठाओ मथा, अलार्म लगा के सो गए, इख्तियार से है, तलब के साथ में। और ऊंग कैसी होती, सोने का नहीं और जाग रहा है, क्या करूं नींद आ रही, सोने की नहीं कोशिश कर रहा मैं, लेकिन फिर भी पढ़ रहा है, चौकीदारी कर रहा है और जाग रहा है, कोई मर गया तो उसके जाके बैठा रात को जाके, और ऊंग आ रही इसको भी, दीवार को कोई टेक के खड़ा, कोई कैसा ऊंग आ रही है। इंसान का नींद आना और ऊंग आना दो बातों की अलामत है, एक मगलूबियत और दूसरे बेशऊरी, मगलूबियत और लाशऊरी। हयात के लिए और कय्यूम होने के लिए, हय और कय्यूम, ये दो औसाफ ऐसे हैं कि इनके बाद अल्लाह ने दो और चीजों का इनकार किया। अल्लाह के लिए मौत नहीं है, अल्लाह के लिए मौत नहीं है, वो अलहय है, ऐसा अलहय जो उसके लिए मौत नहीं है। मौत तो मौत, बड़ी मौत नहीं, छोटी मौत भी नहीं। ला ताखुदुहु सिनतु वला नौम, उसको न ऊंग आ घेरती है, न उस पर ऊंग का गलबा होता है, न उस पर नींद का गलबा होता है। अल्लाह ने यहां पर यह नहीं कहा कि ला यनाम, सोता नहीं, इसलिए कि यनाम, सोना इंसान के इख्तियार से भी होता है, अपने इख्तियार से इंसान सोता है, लेकिन नींद और ऊंग उसको आ घेरती नहीं है, उसका गलबा नहीं होता है। तो यहां बताया कि ऐसा नहीं है कि अल्लाह ताला के ऊपर किसी और चीज का गलबा हो, उसकी हयात इतनी कामिल है। इंसान सोता क्यों है, बहुत थक गया नींद आ रही, तो हयात की कमजोरी है कि हयात के बाद इंसान की जिंदगी में इंसान थकता है, थकन इंसान की जिंदगी का ऐब है, उसकी जिंदगी के कमजोर होने की अलामत है, बाद में वापस फ्रेश हो जाता है, फ्रेश हो गया, जिंदा हो गया। जिंदगी की कमजोरी ऊंघना और नींद आना है। अल्लाह की हयात इतनी कामिल है कि अल्लाह ताला के लिए ना ऊंग है ना नींद है, ना थोड़ी देर के लिए गफलत है, ना मुस्तकिल लंबे आरसे के लिए बेफिक्री और गफलत है, ना छोटी मौत है ना बड़ी मौत है। तो अल्लाह ताला की हयात के एतबार से और कयूमियत के एतबार से दो चीजें लाजिम है, एक ये कि अल्लाह सोता नहीं है और ऊंग नहीं आती है तो अल्लाह थकता भी नहीं है। लाजिम क्या आता है उससे, ऊंगना और सोना किससे होता है, थकने से होता है, वो अलहई है, जिंदा है, थकता नहीं, इतना काम है। नंबर दो, वो कय्यूम है, आसमान और जमीन को थामने वाला है, आसमान और जमीन को थामने वाला, मखलूकात का माबूद, मखलूकात की इबादत को देखने वाला, बदला देने वाला, मखलूकात की दुआओं को सुनने वाला, मखलूकात के मसाइल में उनके मसाइल को हल करके उनके काम आने वाला, अगर गाफिल हो और सोया हुआ हो, अब ये भागते भागते गड़े में गिर गया, पुकार रहे अल्लाह बचा, यह रात का अंधेरा है और चिल्लाने नहीं आ रहा, कोई गला दबा रहा और अल्लाह को पुकारना है उसको, अब पुकार रहा है तो कह का नऊज बिल्ला, महबूद सोया हुआ, सोने का टाइम है, रात को पुकारते क्या। ऐसा महबूद हो अगर कि उसके टाइम टेबल हो, जागने का टाइम अलग, सोने का टाइम अलग, तो इबादत करने वाला हमको ऐसे टाइम पे कभी प्रॉब्लम आए तो किसको पुकारने का। अगर आपके सोने के वक्त में मसला आ जाए तो, या सोने के वक्त में इबादत कर रहा फिर उसमें नेकी भी बंद करने का, क्यों, माबूद को ही नहीं मालूम कौन सी फायदा क्या करेंगे, नेकी करके फायदा क्या जब माबूद सो रहा हो, नेकी करके फायदा ही नहीं कुछ। और कायनात का निजाम चलाने वाला अगर पलक झपकने के बकदर भी अगर उस पर गफलत तारी हो जाए, बताइए पूरी कायनात बर्बाद हो जाएगी, पूरी कायनात बर्बाद हो जाएगी। तो अल्लाह ताला के हयात का मामला यह है कि वो कामिल है, अल्लाह अल कय्यूम है का मतलब यह है कि अल्लाह कय्यूम है। लाजमी तकाजा यह है कि जो आसमान और जमीन को थामने वाला है वो ऐसा होना चाहिए कि पलक झपकने के बकदर भी वो गाफिल ना हो। ऐसा कोई है, सारे के सारे लिस्ट में से निकल जाते सिवाय अल्लाह के, बड़े से बड़ा नबी, बड़े से बड़ा कवि, बड़े से बड़ा, उसके भी सोने का टाइम रहता है, उसके ऊपर भी गफलत आती है,
गफलत होना, ऊंग आना, ये बताता है कि इरादे के बगैर कोई और इस पर गलबा पा रहा है। जो मगलूब होता है वो माबूद नहीं हो सकता है, जो मगलूब होता है वो माबूद नहीं हो सकता है। आज मगलूब हुआ, कल किसी और से मगलूब होगा। हमको वादा करेंगे मदद पे आऊंगा मैं, कल को मगलूब होगा उसके पावरफुल दूसरा कोई रहा तो क्या। माबूद बनने का मकाम सिर्फ उसके लिए है कि जो सबसे ज्यादा कवी है उस पर कोई गालिब नहीं आता है, वो सब पर गालिब आता है, वो कभी गफलत में नहीं जाता है, वो कभी उस पर बेहोशी की कैफियत तारी नहीं होती है, नहीं जानने के उसके कोई औकात नहीं होते हैं। ये माबूद बनने के लायक अल हय्युल कय्यूम। अल्लाह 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 के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इन अल्लाह तआला ला यनाम वला यंबगी लहु अन यनाम। अल्लाह ताला सोता नहीं है और अल्लाह की शान के लायक नहीं है कि वो सोए, इसलिए कि सोना अल्लाह के लिए ऐब है। सोना अल्लाह के लिए ऐब है कि अगर अल्लाह सो जाए तो मखलूक की निगरानी कौन करेगा। इमाम मुस्लिम ने इसको रिवायत किया है। तो इस एतबार से अल्लाह ताला की कमाल के औसाफ में से देखिए पहली सिफत क्या थी, अल हय्युल कय्यूम, ला इलाहा इल्लल्लाह के बाद में अल्लाह ताला ने अपने बारे में बतलाया कि वो जिंदा है, उसको वो जिंदा है और अल कय्यूम है, गनी है सबसे और सबको थामने वाला है। उसके बाद ये इस बात में है, अब नफी में अल्लाह ने बताया कि उसकी हयात ऐसी है और कय्यूमियत ऐसी है कि गफलत और नींद बिल्कुल उस पर नहीं आती, मगलूबियत उस पर नहीं आती है। ये नफी के अंदाज में अल्लाह ने समझा है, ऐसा है और ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। लहू माफ इस्तमावात यो माफ अर्थ, सिफत जाती के बाद अल्लाह ताला ने अब अपनी मिल्कियत का जिक्र किया। अल्लाह अपनी जात के एतबार से ऐसा है, जिंदा है, सबको थामने वाला है और किसी का मोहताज नहीं। अल्लाह मिल्कियत के एतबार से, मालिक होने के एतबार से सब कुछ अल्लाह ताला का है। लहू माफ इस्तमावात यो माफ अर्थ, आसमानों का माबूद हो, चलो आसमान में चलती उसकी और जमीन में नहीं चलती, या जमीन में चलती फुला मुल्क में चलती दूसरे मुल्क में नहीं चलती, तो वहां आप कॉन्टेक्ट करके दूसरे माबूद को बताना पड़ेगा हमारा आदमी तुम्हारे यहां आ रहा, जरा उसके मसले को हल करो, हमारी वहां नहीं चलती। या कोई आसमान से जमीन पर आया तो उसकी यहां नहीं चलती, ऐसा नहीं है। टेरिटरीज नहीं है, अल्लाह की वो टेरिटरी, फुलाने की वो टेरिटरी, फुलाने की वो टेरिटरी, ऐसा नहीं है। माना तो उसको माना है कि जर्रा भी कायनात का ऐसा नहीं है जो उसका उसका न हो, उसका मालिक वो नहीं है। माबूद बनने का हकदार वो है कि एक जर्रा भी कायनात का उसकी मिल्कियत से बाहर हो, ऐसा माबूद नहीं हो सकता है। माबूद वही बन सकता है कि जर्रा जर्रा हर चीज उसकी मिल्कियत में हो, चाहे आसमान हो चाहे जमीन हो। अल्लाह ताला फरमाता है लहू मा फिस समावात व मा फिल अर्ध, उसी का है जो कुछ आसमानों में है और जो जमीन में है, सातों आसमानों में और जमीन में जो कुछ है, मां जिंदा हो मुर्दा हो सब कुछ उसी का है, पेड़ पौधे पत्थर इंसान और सब, समंदर नदी नाले सितारे चांद जानदार बेजान सब उसी का है। सबका मालिक कौन है, वो है, उसी ने उनको पैदा किया, वही उनको फना करने की कुदरत रखता है। अल्लाह ताला फरमाता है लहू मुल्कु समावाति वल अर्द وَإِلَى تُرْجَعُ الْأُمُورُ, आसमान और जमीन की बादशाही। देखिए मिल्कियत दो एतबार से होती है, एक तो मालिक है, भाई मोबाइल किसका है, ये फुलाने का है, ये मालिक है, लेकिन हर मालिक बादशाह होता है, बोले मैं बादशाह हूं इसका, कोई बोलता है मिल्कियत मालिक है, टपरी का मालिक, कोई छोटी दुकान का मालिक, कोई ठेले का मालिक है, कोई किसी छोटी चीज का मालिक है, कोई अंगूठी का मालिक, कोई नोट का मालिक है, लेकिन बादशाह होना मालिक से ऊपर होता है। बादशाह मालिक भी होता है लेकिन मालिक बादशाह नहीं होता है। अल्लाह ताला मालिक भी है और बादशाह भी है, वो मलिक भी है और मालिक भी है, मलिक के माने बादशाह के होते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है लहू मुल्कु समावाति वल अर्ध, उसी का वो बादशाह है आसमानों की और जमीन की बादशाहत उसके लिए, और वह इलल्लाहि तुरजाउल उमूर, उसकी बादशाही कैसी है कि सारे मामिलात फैसले के लिए उसकी तरफ वापस पलटते हैं, डिसीजन भी उसका चलेगा, फैसला उसका चलेगा, सारे मैटर्स कायनात के तय होंगे उसके फैसले से, ऐसी बादशाही उसकी है। मिल्कियत भी उसकी, चीजों के वजूद के एतबार से मालिक भी वो
और फैसलों का भी मालिक हुआ। पत्ता भी गिरेगा अल्लाह के हुक्म से गिरेगा, जमीन में आसमान में जो कुछ होगा, कोई पैदा हो रहा, कोई मर रहा, कोई बीमार पड़ रहा, कोई मालिक बन रहा, कोई गरीब हो रहा, कोई अमीर हो रहा, कोई पास फेल, खुश नाखुश, परेशान सुकून, सारे हालात कायनात में आएंगे। वो इलाल्लाही तुरजउल उमूर, वो ऐसा बादशाह है कि जो भी होता है कायनात में अल्लाह ताला के हुक्म ही से होता है। ऐसा बादशाह हुआ लहू मा फिस समावात, ऐसा कोई है क्या? बाबा को खुद मालूम नहीं रहता आई पुलिस पकड़ने को आ रही उसको, कैची वाले बाबा थे ना, क्या हाल हुआ उनका, कैची ले गए। ये भी अजीब बाबा, ये मॉडर्न टेक्नोलॉजी, पहले के बाबा हाथ फेरते थे करते थे, ये बाबा पूरा पेट खोल रहे हैं, पांव खोल रहे हैं और कैची लेके, वो भी कैची कौन से, बच्चों को स्कूल में कागज कतरने की जो कैची रहती, अभी बड़े बड़े कैची इधर फंसा रहे उधर फंसा रहे, ऐसा कर रहे वैसा कर रहे, कैची वाले बाबा असलम बाबा। अब बाबा को नहीं मालूम उनका क्या होने वाला है, जाके कुछ लोग भाग के धुलाए, भाग के गए बाबा। बाबा अपने आप को नहीं बचा सकते, ऐसी मिल्कियत उनकी है कि कहां चलती उनकी, खाली पेशेंट के पेट में चलती और किधर भी नहीं, बाहर किधर भी चलती नहीं चलती। इंसान का हाल देखिए आप, कितना अफसोस की बात है कि इतना बड़ा अल्लाह है, कैसा अल्लाह है, उसको छोड़ के कहां कहां मच्छर मक्खी के पीछे पड़ जाता है इंसान, अपने आप को गिराता है इंसान मखलूकात की इबादत करके, वो अपने आप को जलील करता है। अल्लाह ने इज्जत दी इंसान को कि सिर्फ अल्लाह का होके रहे, ये उसकी इज्जत है, तो किसी और का नहीं, मेरा। बड़ा अगर अपना खास बनाए किसी को, बताइए इज्जत बढ़ाता है कि घटाता है, या किसी चपरासी के हवाले अब इसके ताबे हो जा, इज्जत बढ़ाया घटाया उसकी, नहीं अब तुम मेरी मान के चल बस मेरा हो जा तू, तो ये इज्जत बढ़ाया। अल्लाह ने अल्लाह की इबादत का हुक्म जो दिया है बंदे की इज्जत बढ़ाने के लिए दिया है, बंदा अपने आप को जलील करता है अल्लाह के अलावा दूसरों के आगे झुक के। अल्लाह ताला फरमाता है लहू मा फिस समावाती मा फिल अर्द, जो कुछ आसमान और जमीन में है सब उसका है। अल्लाह को पुकारा, अल्लाह को मांगने वाला, अल्लाह जिधर से चाहे जो चाहे उसको दे सकता है, आसमान से उसको दे सकता है, जमीन से दे सकता है, दुनिया में कहीं भी कुछ है अल्लाह उसको दे सकता है, क्यों सब अल्लाह का है। फिर हकदार कौन है? बंदा मांग रहा है अल्लाह ये दे, अल्लाह को छोड़ के दूसरे को मांग रहा है जिसको माबूद बनाया, ये चाहिए, लेकिन उसकी हुकूमत में वो आता नहीं, आता उसके पास शॉर्टेज चल रहा है उसका, दे सकता हो नहीं दे सकता। अल्लाह के पास ऐसा नहीं है, सब कुछ अल्लाह का है, अल्लाह जो चाहे दे सकता है और वो मालिक है आसमानों का और जमीन का। अल्लाह ताला फरमाता है लिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्द, अल्लाह ही की हुकूमत है आसमान और जमीन की, यखलुकु मा यशा, जो चाहता है पैदा करता है, जो चाहता है पैदा करता है, यहबु लिमन यशाउ इनासन, जिसको चाहता है बेटियां देता है, व यहबु लिमन यशाउ दुकूर, जिसको चाहता है बेटे देता है, औ युज़व्विजुहुम दुकरानन व इनाथा, या किसी को बेटा बेटी दोनों देता है, व यजअलु मा यशाउ अकीमा, और जिसको चाहता है ना बेटा ना बेटी बे औलाद छोड़ देता है। अल्लाह जिसको चाहता है देता है, जो चाहता है देता है, जिसको चाहता है नहीं देता है, वो मालिक है, उसको इख्तियार है नहीं भी देने का, नहीं देने का भी मालिक वही होता है, वरना मजबूर होता है देना ही पड़ेगा, तो ये मजबूरी है, नहीं देने का इख्तियार भी उसको है, वो मालिक है, उसकी मालिक उसी को कहते हैं जिसको इख्तियार हो देने का नहीं देने का। तो चाहे तो देता है बेटा बेटी दोनों, चाहे बेटी चाहे बेटा, चाहे दोनों भी नहीं, नहीं देता किसी को। वह जालू मैं यशा अकीमा इन्नहु अलीमुन कदीर, वो जानता है, वो इल्म वाला है, वो कुदरत वाला है, उसकी उसका इल्म है, उसको मालूम है किसको देना है किसको नहीं देना है, उसको उसके पास कुदरत है, वो चाहता है तो दे सकता है। सूरह शूरा में अल्लाह ताला फरमाता है, इसी तरह से अल्लाह ताला को इख्तियार है मग़फ़िरत का, वो मालिक है। अल्लाह ताला फरमाता है अलम तालम ان الله له ملك السماوات والارض, क्या तू नहीं जानता है कि अल्लाह की हुकूमत है आसमानों की और जमीन की? जानता नहीं तू? अलम तअलम, क्या तुझको नहीं मालूम? और युअज़िबु मन यशाउ व यग़फ़िरु लिमन यशाउ, जिसको चाहता है अज़ाब देता है, जिसकी चाहता है मग़फ़िरत करता है। वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर, अल्लाह हर चीज पर क़ादिर है, अल्लाह इस पर क़ादिर है, जिसकी चाहे मग़फ़िरत करे, जिसकी चाहे पकड़ करे, जिसको चाहे अज़ाब दे। फिरौन को चाहे पकड़ दे और किसी
غریب سے غریب اور فقیر سے فقیر آدمی کی چاہے مغفرت کر دے، وہ مالک ہے، مالک ہے، وہ جس کی چاہے جو ہے جس کے ساتھ جو چاہے معاملہ کر سکتا ہے. یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل وسخر الشمس والقمر، وہ رات کو دن میں، دن کو رات میں داخل کر دیتا ہے، ایسی اس کی چلتی ہے کائنات کے اندر. اس نے سورج کو اور چاند کو پابند بنا رکھا ہے. وسخر الشمس والقمر کل یجری لاجل مسمى، ایک مدت تک سب کے سب چلے جا رہے ہیں. ذالکم اللہ ربکم لہ الملک، یہ اللہ ہے تمہارا رب، ساری بادشاہی اسی کی ہے. والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر، اللہ کے سوا جن کو تم پکارتے ہو وہ قطمیر کے بھی مالک نہیں ہے. قطمیر کس کو کہتے ہیں؟ کھجور کی گٹھلی کے اوپر ایک سفید چھلکا آتا ہے، ابھی رمضان آسان ہے معلوم کر، کھجور آپ دیکھیں، آپ کے لیے ہوم ورک، قطمیر آپ کو معلوم کرنا ہو کیا، خاص طور سے سوکھی کھجوروں میں دکھائی دیتا ہے. آپ کھولیں کھجور کو، اس کے اندر ایک سفید جو ہے جھلی ہوتی ہے، آدمی رکھتا اور وہ قطمیر ملا، جیب میں رکھو، کوئی ویلیو نہیں اس کی. بعض وقت آدمی اس کو نکال کے پھینکتا اور کھجور کھاتا ہے. والذین تدعون من دونہ، اللہ کے سوا جن کو تم پکارتے ہو شرک کرنے والوں سے اللہ کہہ رہا ہے، ما یملکون من قطمیر، یہ قطمیر کے بھی مالک نہیں ہے. ان کی ملکیت میں، ان کی پراپرٹی میں قطمیر بھی نہیں ہے، اتنا بھی ان کو دخل نہیں ہے، اتنے بھکاری، قطمیر بھی نہیں، ہمارا قطمیر بھی نہیں، اتنے غریب. اللہ مالک ہے، اصل اللہ مالک ہے. جو آدمی جا کے بابا پکار رہا ہے، کیا کس کو مانگ رہا ہے، اس کے پاس قطمیر بھی نہیں ہے، کیا دے گا اس کو، کیا دے گا بتائیے. بھکاری سے بھکاری مانگے گا تو کیا ہوگا، سیم ٹو ہی بولے گا، تو بھی بھکاری میں بھی بھکاری، کیا دو تجھ کو. اللہ کے آگے سب کے سب فقیر ہے. دیکھیے اولیاء کی تعظیم کا اللہ نے حکم دیا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلایا ہے، لیکن اولیاء کی عبادت کے لیے ہم کو نہیں کہا گیا ہے. اولیاء کی عبادت اولیاء کی شان میں گستاخی ہے، اور اس سے بڑی اللہ کی شان میں گستاخی ہے. بتائیے، یعنی بیٹے کو دنیا کی مثال دے رہا ہوں، آپ اس کو آسانی سے سمجھیں. ایک غلام ہے مثلا، غلام کی عزت، آپ ہم بہت عزت کرتے ہیں، ہم آپ فلانے کے خاص ہیں، اس کی سیٹ پہ بٹھا رہے اس کو، اس کا جو مالک ہے. منسٹر کی سیٹ پہ کس کو بٹھا رہے؟ اس کے دربان کو. ارے آپ میرے کو ہمیشہ آتا جاتا چھوڑتے ہیں، آپ میرے کو اندر کبھی رکا ہی نہیں آج تک، ادھر اندر آؤ، ذرا میرے ساتھ چلو بیٹھو، یہ صاحب کی کرسی کے اوپر بٹھائیں گا، اس کی عزت کر رہا ہے، اس کو مروا رہا ہے. صاحب آنے کے بعد کیا ہو رہا ہے، میری کرسی پہ بیٹھا تھا، تیری یہ مجال، باہر جا کے تیرے کو میں نے رکایا تو یہاں کر. اولیاء کو اللہ تعالی کے خصائص میں داخل کرنا، شامل کرنا، اللہ کے بندے کو، اللہ کے غلام کو اللہ تعالیٰ کا مرتبہ دینا ہے. بتائیے وہ خوش ہوں گے کبھی اس بات سے؟ وہ تو ڈرتے ہیں اس بات سے، وہ ڈرتے ہیں اس بات سے، وہ اللہ کے بندے ہیں، زندگی بھر وہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہے. آج مسلمان جا کے درگاہ کے اوپر جو اللہ کے لیے سجدہ ہے بابا کو کر رہا ہے، جو اللہ کے لیے قربانی ہے بابا کو کر رہا ہے، جو اللہ کے نام کی نظر ہے بڑی تمناؤں کے ساتھ ان کے نام کی نظر باندھ رہا ہے، وہاں کی ادیلا رہا گلے میں باندھ رہا، وہاں ناڑے باندھ رہا، کیا کچھ نہیں کر رہا ہے. اللہ کا مقام اللہ کو دینا ہے، اللہ کی عبادت اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہیں، اس کے بغیر انسان کی نجات نہیں. والذین تدعون من دونہ، کیوں پکارتا ہے ان کو، کیوں ناڑے باندھتا ہے وہاں پہ جا کے، کچھ ملنے والا ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کیا ملے گا تجھ کو یہاں سے، ان کے پاس قطمیر بھی نہیں ہے. والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر، جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو وہ قطمیر کے بھی مالک نہیں ہے، کیا دیں گے تم کو، کچھ بھی نہیں دے سکتے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قل ادعوا الذین زعمتم من دون اللہ، اے نبی آپ کہیے اللہ کے سوا معبود سمجھ کے، اللہ کے سوا حاجت روا سمجھ کے جن کو تم پکارتے ہو، لا یملکون مثقال ذرۃ فی السماوات ولا فی الارض، آسمانوں میں اور زمین میں وہ ذرے کے بھی مالک نہیں ہے، ایک ذرہ دھول کا ذرہ اس کے بھی مالک نہیں ہے. بتائیے جوتیوں میں لگی ہوئی دھول کے بھی وہ مالک نہیں ہے جن کو اللہ کے سوا تم پکارتے ہو. وما لهم فيهما من شرك، آسمان اور زمین میں اللہ کے ساتھ ان کا کوئی شرک نہیں ہے، کوئی پارٹنرشپ اللہ کے ساتھ نہیں ہے. وما له منهم من ظهير، اور اللہ تعالی کے لیے ان کے پاس کوئی سپورٹ بھی نہیں ہے،
نہ یہ اللہ کے شریک ہیں نہ اللہ کے مددگار ہیں. جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو نہ اللہ کے شریک ہیں نہ اللہ کے مدد کرنے والے ہیں. اللہ کا کوئی مددگار نہیں, اللہ اکیلا ہے. یہ عقیدہ ہم کو قرآن کی آیت دیتی ہے, لہ ما فی السماوات و ما فی الارض, آسمانوں میں اور زمین میں جو کچھ ہے سب اس کا ہے. اگر کوئی ایسا ہے وہی معبود بننے کے لائق ہے, اور اللہ کے سوا کوئی ایسا نہیں ہے. جو مالک نہیں ہے وہ معبود نہیں بن سکتا ہے, جو مالک نہیں ہے وہ معبود نہیں بن سکتا ہے. پانچویں چیز منزل, اب یہاں پر پچھلی آیت میں, پچھلے حصے میں حیات کے بارے میں, قیومیت کے بارے میں اللہ نے کمال بتایا کہ اس کی حیات اتنی کامل ہے کہ نہ وہ سوتا ہے نہ اونگ اس کو گھیرتی ہے. اللہ تعالیٰ کی ملکیت کا اللہ نے ذکر کیا, وہ مالک ہے, وہ بادشاہ ہے. بادشاہی میں بعض اوقات پرابلم یہ ہوتا ہے اور ملکیت میں پرابلم یہ ہوتا ہے کہ بادشاہ کو اور قدرت رکھنے والے کو بعض اوقات مجبوراً سفارش قبول کرنی پڑتی ہے. ملکیت میں دخل کیا ہوتا ہے, مالک ہے, چاہے تو معاف کرے چاہے سزا دے, چاہے تو دے چاہے نہ دے, لیکن سفارش آ رہی ہے نہیں دینا پڑے گا. کیوں؟ اس لیے کہ فلاں فلاں کا خاص ہے, اب مجبوری ہو گئی. اچھا فلانے منتری کا رشتہ دار ہے کیا, اچھا اس کو دینا پڑے گا جواب. ابھی اب سفارش آ گئی, سفارش مجبوری ہوتی. سفارش کیا ہوتی ہے دنیا میں, صاحب بولے نہیں یار جاب نہیں آپ کے لیے, آپ پھر فون آیا ڈرنگ ڈرنگ, اب کیا ہو رہا ہے, ارے وہ آدمی آیا تھا کیا, ہاں آیا تھا, ہمارا آدمی ہوا اس کو ذرا دینا, ایسا ہے کیا, ٹھیک وہ بلاؤ جا کے, چپل بلاؤ اس کو جا کے. کیوں؟ اگر نہیں دیں گے اس کو جاب, میرا دوسرا کام وہ رکھڑا دے گا, ہوگا دوسرا کام رکھڑا دے گا, یا ناراض ہو جائے گا, یا تکلیف میں ڈال دے گا اپنے کو. اپنی فائل آگے سرکانا ہے تو اس کو کام میں کمپنی میں سرکانا پڑے گا, ورنہ اپنی فائل وہاں جا کے تنگ کر دے گا اپنے آپ کو. مجبوری ہوتی ہے دنیا میں سفارش, کہ اس کی طاقت ہوتی ہے, وہ اپنے بول پر اس کا کام کرواتا ہے کہ میں بول رہا ہوں اس کو کرو, پھر اس کو ماننا پڑتا ہے. ملکیت کا عیب ہے یہ, نقص ہے یہ کہ اپنی مرضی سے کچھ نہ کر سکے. یہ حکومت کی کمزوری ہے کہ سفارش بھی مالک بننا ہوتا ہے بعض اوقات. سفارش کیا ہوتا ہے, ہمارا آدمی اس کا کام کرنا پڑے, یہ مالک بننا ہوتا ہے. اللہ تعالی کے پاس اتنی بھی ملکیت میں شرکت نہیں ہے. مخلوقات سفارش کی بھی حقدار اللہ کے پاس نہیں ہے, سفارش کا مالک اللہ کے نزدیک کوئی نہیں, اس کو یاد رکھیں. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے ام اتخذوا من دون اللہ شفعاء, کیا اللہ کے سوا انہوں نے اپنے سفارشی بنا رکھے ہیں. اس لیے کہ انسانوں کی اکثریت شرک میں جو پڑی ہے وہ اسی اعتبار سے آئی کہ انہوں نے کہا یہ اللہ نہیں ہے, لیکن اللہ کے پاس سفارش کرنے والے ہیں, اور ایسے سفارش کرنے والے ہیں کہ ایک بار بولے نا تو پھر اللہ نے ماننا ہی ماننا ہے. بابا نے اگر بولے تو اللہ کو کرنا ہی کرنا ہے, ہو ہی نہیں سکتا ہے اللہ نہیں کرے. یعنی نعوذ باللہ, اللہ تعالیٰ کو مجبور کرنے والا کون, بابا. کیا کیا واقعے لوگوں نے گھڑ کے رکھے, قبر میں, قبر کے باہر, حشر میں, ادھر ادھر, قبر کے اندر منکر نکیر آ رہے ہیں. عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ کا مرید ہے, بولا آپ پہلے سلام کیوں نہیں کی. شیخ عبد القادر جیلانی آ رہے قبر کے اندر, پکڑ کے ان کو دد دناتن دھلائی کر رہے دونوں کی اور بھیج رہے منکر نکیر کو. یعنی اللہ کے مقابلے میں یہ زیادہ پاور فل ہو گئے, نعوذ باللہ. کیا کیا گھڑتے ہیں لوگ, اللہ مجبور ہو گئے, نعوذ باللہ. اللہ مجبور نہیں, جو مجبور ہو وہ معبود نہیں بن سکتا ہے, جو مجبور ہو وہ معبود نہیں بن سکتا ہے. یہ ہمارا عقیدہ ہے. اللہ تعالیٰ کا مالک ہونا اس اعتبار سے ہے کہ اللہ تعالیٰ کی حکومت میں کوئی قطمیر کا ذرے کا بھی مالک نہیں ہے, اس کا بھی مالک نہیں ہے کہ سفارش کر کے کوئی کام کروا دے, اس کا بھی مالک نہیں ہے کہ سفارش کی حد تک بھی حکومت میں شرکت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ام اتخذوا من دون اللہ شفعاء, کیا انہوں نے اللہ کے سوا سفارشی بنا رکھے ہیں. قل اولو کانوا لا یملکون شیئا ولا یعقلون, کہو کہ اگر وہ کوئی ملکیت نہیں رکھتے ہوں, کسی چیز کے مالک نہ ہو اور نہ عقل رکھتے ہوں, تب بھی تم ان کو شریک بناؤ گے, تب بھی سفارشی بناؤ گے. قل للہ شفاعت جمیعا, کہو کہ ساری سفارش کا مالک صرف اور صرف اللہ ہے,
सिफारिश का मालिक कौन है? सिर्फ अल्लाह है। यह अकीदा अपना साफ कर लें, सिफारिश का हक किसी को नहीं है, सिफारिश का हक सिर्फ अल्लाह के पास है, जिसको चाहे दे। कोई मुंह नहीं खोल सकता अल्लाह के आगे, जबान नहीं खोल सकता है। कयामत के दिन वह खशातिल अस्वातुल रहमान, अल्लाह ताला फरमाता है कयामत के दिन का मंजर क्या होगा, रहमान के आगे सारी आवाजें सरगोशी बन जाए, बात आवाज नहीं, एकदम ऐसी दबी हुई आवाज में बात करेंगे। कौन बोले? अंबिया डर रहे होंगे, आदम अलैहि सलाम डर रहे होंगे, नूह अलैहि सलाम डर रहे होंगे, मूसा अलैहि सलाम डर रहे होंगे, सब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप भी अल्लाह से इजाजत चाहेंगे तो इजाजत, और वो भी इजाजत कैसे होगी, आप बस सज्दे में गिर जाएंगे। ऐसा नहीं अल्लाह मेरे को चाहिए, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं। मालिक नहीं है कोई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सिफारिश के मालिक नहीं है। आप सज्दे में गिर जाएंगे, फिर अल्लाह ताला कहेगा, एक लंबा जमाना जाएगा, वक्त जाएगा, उसके बाद अल्लाह ताला कहेगा ऐ मोहम्मद सर उठाइए, मांगिए दिया जाएगा, सिफारिश कीजिए सिफारिश कबूल की जाएगी। अल्लाह कहेगा तो आप सिफारिश करेंगे, खुद से नहीं। ये अकीदा याद रखिए, हमारा ये अकीदा, हम सिफारिश के मुनकिर नहीं है, लेकिन हम सिफारिश का अकीदा वैसा रखते हैं जैसा कुरान और सुन्नत में है। लेकिन बहुत सारे लोग सिफारिश का अकीदा ऐसा रखते हैं जैसे कोई दादागिरी हो, जो अल्लाह के मुकाबले में एक आदमी, एक वली और एक बुजुर्ग जो है अल्लाह को डरा धमका के नऊज बिल्ला जबरदस्ती और जिद करके कुछ काम करवा ले अपना, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला जब इजाजत देगा तब इजाजत मिलेगी। अल्लाह इतना बड़ा मालिक है कि सिफारिश करने की भी गुंजाइश किसी के लिए नहीं है जब तक कि अल्लाह इजाजत न दे। इतना अल्लाह का इतना दबदबा है, अल्लाह का इतना सख्त मामला है, ऐसा बड़ा इतना मालिक इतना भी शरीक नहीं। कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाता है यौम याति ला तकल्लमु नफ्सुन इल्ला बिइज़्निही। कयामत का दिन जब आएगा तो कोई नफ्स, कोई शख्स, कोई जानदार अल्लाह की इजाजत के बगैर कलाम भी नहीं कर पाएगा, बात ही नहीं, अल्लाह के बोले बगैर बात भी नहीं कर सकते। यह अकीदा हमारा है। ला तकल्लमु, उलमा ने कहा जो है ततकल्लमु है महजूफ है, ला तकल्लमु नफ्स इल्ला बिइज़्नि, अल्लाह की इजाजत के बगैर कोई कलाम ही नहीं कर सकता अल्लाह के पास। अल्लाह इजाजत देगा तो कलाम करेगा, इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सज्दे में जाएंगे, फिर अल्लाह इजाजत देगा, सर उठाइए मांगिए, फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफारिश करेंगे। इसी तरह से अल्लाह ताला फरमाता है रब्बिस समावाति वल अर्द वमा बैनहुमा अर्रहमान। रब्बिस समावाति वल अर्द, वो रब है आसमानों का और जमीन का और उनके बीच जो कुछ है उस सब का, अर्रहमान ला यमलिकून मिन्हु खिताबा, वो रहमान है और कोई फरिश्ते अल्लाह के, बंदे अल्लाह के बात करने के भी मालिक नहीं है, बात करने के भी मालिक नहीं। यौम यकूम अर्रूह वल मलाइकतु सफ्फन, कयामत के दिन जब रूह जिब्रील और मलाइका सारे फरिश्ते सफ दर सफ खड़े होंगे, ला यतकल्लमूना इल्ला मन अज़िना लहुर रहमान, वो बात नहीं कर सकेंगे सिवाय उसके जिसको अल्लाह इजाजत दे। वकाल सवाबा, और बोलेगा तो वो बोलेगा जो सही बात बोलेगा, बोलने वाला भी वो जो सही बोलने वाला हो उसको इजाजत मिलेगी। उलमा ने कहा, बाज़ उलमा ने कहा यहां वकाल सवाबा से मुराद वकाल ला इलाहा इल्लल्लाह, जो तौहीद वाला होगा उसी को सिफारिश की इजाजत मिलेगी। नंगा घूमने वाले, गाली गलौज करने वाले और शिर्क करने वालों को सिफारिश का मौका नहीं मिलेगा, न उनके हक में सिफारिश होगी न उनको सिफारिश का मौका मिलेगा। खुद उनके हक में सिफारिश का मौका नहीं होगा तो उनको कहां से सिफारिश का मौका मिलेगा। तो कलाम की इजाजत भी नहीं, इतना बड़ा मालिक अल्लाह ताला, इतना भी उसके साथ में कोई, उसकी मिल्कियत में पावर अथॉरिटी में कोई शरीक नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इसलिए कि गुमराही जो आती है बहुत सारे मुसलमानों में भी आज वसीले के बाब से शिर्क दाखिल हुआ है,
फलाने बुजुर्ग को खुश करने के लिए कि कयामत के दिन ये अल्लाह के पास सिफारिश करेंगे और दुनिया में मसाइल के हल करने के लिए सिफारिश करेंगे। अल्लाह के पास क्यों? अल्लाह तो सुनता नहीं ना अपनी। अल्लाह इतना बड़ा नऊज बिल्ला जालिम है कि ऐसा तो सुनता ही नहीं, कितना भी पुकारो सुनता नहीं। हाँ, बाबा के थ्रू सुनता है, वसीले के थ्रू सुनता है। अल्लाह को जालिम करार देने वाला, कलिमा पढ़ने वाला अल्लाह को जालिम करार दे, अल्लाह की इससे ज्यादा और क्या कोई तनकीस कर सकता है कि वो बता रहा है वैदा सअलक इबादी अन्नी फइन्नी करीब उजीबु दावत अद्दाई इज़ा दाअन, मेरे बंदे जब मेरे बारे में पूछे तो कहो कि मैं करीम हूं, पुकारने वाले की पुकार को सुनता हूं जब भी पुकारे। एक तरफ तो अल्लाह है जो ये कहे, और बंदा एक है नहीं, बाबा को खुश करना जरूरी क्यों? बाबा को खुश करेंगे फिर अल्लाह को खुश कर सकते हैं, अल्लाह डायरेक्ट अपनी सुनता ही नहीं, अल्लाह ऐसा है अपना। बताइए इससे ज्यादा अल्लाह के बारे में एक इंसान बुरी बात और क्या कह सकता है कि वो अरहमुर राहिमीन है, वो खुद अपनी किताब में कह रहा है, लेकिन बंदा कह रहा नहीं सुनता अल्लाह, वो कह रहा सुनता हूं ये वाला नहीं सुनता है। अल्लाह की बात को झुटलाने का इससे बुरा अंदाज और क्या हो सकता है? अल्लाह हम सबकी बात कर रहा है। कयामत के दिन सिफारिश किसकी होगी? उनकी होगी जो दुनिया में अल्लाह ताला के साथ शिर्क करने से बचते रहे, वरना नहीं। इसलिए शिर्क करने वाले को सिफारिश भी नहीं मिली। बहुत सारे लोग शिर्क करते हैं सिफारिश के लिए, बाबा सिफारिश करेंगे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफारिश करेंगे, चलो आपके आगे सज्दे में गिर जाते हैं, चलो आपके नाम की नजर करते हैं, चलो आपके नाम की कुर्बानी करते हैं। सिफारिश के हुसूल के लिए शिर्क कर रहा है, शिर्क की वजह से सिफारिश ही नहीं मिलेगी। शैतान भी अजीब है और चालाक है, सभी जानते हैं, लेकिन शैतान कैसा धोखा देता है। जिस चीज की वजह से सिफारिश से महरूम हो जाएगा उसी चीज में सिफारिश के लिए मुब्तला कर दिया, इससे ही सिफारिश मिलेगी ये कर, और वो ऐसी चीज करवा रहा है कि जिससे सिफारिश नहीं मिलने वाली। कितनी अजीब बात है। और बंदा अल्लाह की नहीं मानता, शैतान की मानता, तो जाहिर बात है गुमराह होगा, नुकसान में आएगा। पहली बार यही हुआ था, पहले इंसान के साथ यही हुआ था, पेड़ के करीब मत जाओ, शैतान ने बोला जाओ खाओ भी, क्या हुआ? जन्नत से महरूमी, फतकूना मिन अज़्ज़ालिमीन। और यही इंसान की दास्तान है दुनिया में भी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं लिकुल्ली नबी दावत मुस्तजाबा, हर नबी के लिए एक दुआ होती है जो जरूर कबूल होती है, जो मांगे मिलता है। वह इन फताजला कुल्लु नबी इन दावत हूं, तो हर नबी ने अपनी दुआ अल्लाह से मांग ली। वह इन्नी इख्तबअतु दावती शफाअत लिउम्मती यौमल क़ियाम, लेकिन मैंने अपनी दुआ को अपनी उम्मत के लिए सिफारिश के लिए कयामत के दिन के लिए छुपा रखा हूं। मैंने अपनी दुआ का मौका, मैंने मांगा नहीं दुआ दुनिया में, मैंने छुपा के रखा है वो, कयामत के दिन मांगूंगा अल्लाह से और अपनी उम्मत की सिफारिश मांगूंगा। क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इख्तियार दिया गया, एक हदीस में सही रिवायत है, मुस्नद अहमद वगैरह की रिवायत है, आपसे कहा गया आपको इख्तियार है, चाहे तो ये आप मांग लो कि आपकी आधी उम्मत जन्नत में यानी बगैर हिसाब के, या फिर आपको सिफारिश यानी गुनाहगारों की आप सिफारिश करेंगे, दो में से एक लो। आपने कहा मैं सिफारिश को चुनता हूं, मैं अपनी उम्मत की सिफारिश करूंगा। देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने रहम वाले थे। आपने कहा मैं अपनी उम्मत की सिफारिश को चुनता हूं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते मैंने अपनी उम्मत की सिफारिश के लिए उस दुआ को छुपा रखा हूं, एक मौका है, मैंने मांगा नहीं, मांगूंगा, संभाल के रखा हूं, लेकिन फहिया ना इलतुन इंशा अल्लाह मम्मा तमिन उम्मती ला युशरिकु बिल्लाहि शैयान। ये सिफारिश मिलेगी किसको? कहा कि ये सिफारिश उसको मिलेगी जो मेरी उम्मत में इस हाल में मरा कि अल्लाह के साथ शिर्क नहीं करता था। नबी की सिफारिश में हकदार बनने के लिए लाजिम है कि आदमी शिर्क से बचे। जो शिर्क करता है वो सिफारिश में हकदार नहीं है, और शैतान ने सिफारिश के पाने के लिए शिर्क करवाया, सिफारिश के पाने के लिए शिर्क करवाया, और सिफारिश से महरूमी का सबब शिर्क है। कितनी अजीब चीज है। क्यों? जहालत। किस चीज से जहालत? कुरान और सुन्नत के इल्म से जहालत। इसलिए एक आदमी भला को अपने लिए भला समझ सकता है, कब? जब कुरान और सुन्नत का इल्म उसके पास
याद रखिए इस चीज को, वरेती भला, दिखता गया भला। इंसान के लिए मुसीबत यही है कि अल्लाह और उसके रसूल की रहबरी से जब निकलता है तो फिर गड़े में जाके गिरता है और बाद में पछताने से कुछ नहीं होता है। इस हदीस को इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया, इससे एक बात मालूम होती है कि सिफारिश होगी कयामत के दिन, लेकिन हद होगी कि जो शिर्क नहीं करता है उसी के लिए सिफारिश है। तो हमारा अकीदा यह है कि अल्लाह ताला सिफारिश का मालिक है, कोई मालिक नहीं है। अल्लाह जिसको मौका दे, जिसको हुक्म दे, जिसको इजाजत दे, वही सिफारिश करेगा। जिसके लिए इजाजत दे उसकी सिफारिश होगी। ऐसा नहीं कोई किसी को भी किधर भी लेके जाए सिफारिश करके, ऐसा नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी हद है, मैं सिर्फ उसकी सिफारिश करूंगा जो मेरी उम्मत में से, कह रहे हैं आप देखिए, मेरी उम्मत में से जो शिर्क नहीं करता हो उसकी मैं सिफारिश करूंगा। अल्लाह ताला शिर्क से हम सबकी हिफाजत फरमाए। तो ये मिल्कियत का कमाल है कि अल्लाह ताला मालिक है आसमान और जमीन और उसके बीच में सारी चीजों का, और ये मिल्कियत इतनी बड़ी हुई है, ऐसा कमाल है इस मालिक होने का कि सिफारिश का भी कोई मालिक नहीं है, जुजी तौर पर भी कोई मालिक नहीं, अल्लाह अकेला मालिक है। और सिफारिश आम तौर से दुनिया में जज साहब या कोई किसी की सिफारिश कोई कर रहा है किसी के सामने, इंटरव्यू में फेल हो गया, कोई सिफारिश कर रहा, अरे नहीं वो अच्छा आदमी है, तुम देखे नहीं पूरा उसको, अभी जरा 10 दिन रखो उसको, देखो कितना अच्छा आदमी है। इसको नहीं मालूम ये कैसा है, इंटरव्यू में फेल हो गया, सिफारिश से इसको क्या हुआ, जॉब मिला। कोई आदमी मुजरिम नहीं है, जज को दिखाई दे रहा सारे सबूत तो इसके खिलाफ है, ये तो मुजरिम है, सिफारिश आ रही है होम मिनिस्ट्री से, ऊपर से, प्राइम मिनिस्टर से, सदर से, कि नहीं नहीं वो आदमी अच्छा आदमी है। इसको नहीं मालूम जज को, इल्म की कमी को पूरा करने के लिए सिफारिश होती है। नहीं जानता है फैसला करने वाला, कोई दूसरा बताता, अरे नहीं तुमको नहीं मालूम, बहुत अच्छा है, वो हकदार है, उसको देना चाहिए। सिफारिश क्या होती है, कमी को पूरा करती है, फैसला करने वाले की मदद होती है, उसके इल्म की कमी की भरपाई होती है सिफारिश। सिफारिश क्या होती है, उसके इल्म की कमी की भरपाई होती है, और हाजत के तलब में आदमी सिफारिश उसका काम कर दो। अल्लाह ताला जानता है, अल्लाह को किसी की सिफारिश की जरूरत नहीं है। अल्लाह ताला को कोई बताए कि अरे नहीं आप समझे हो गलत है, ये जन्नत में जाने के लायक है, आप तो समझ रहे जन्नत में जाना है, कितना अच्छा आदमी, आपको नहीं मालूम। अल्लाह ताला के लिए ये मसला है, अल्लाह के लिए मसला नहीं है। इसीलिए अल्लाह ताला ने जहां मिल्कियत का जिक्र किया उसके कमाल के बाद उसको बताते हुए सिफारिश का इनकार किया, कोई सिफारिश का मालिक नहीं। और एक गलत फहमी जो हो सकती है उसको भी दूर कर दिया कि अल्लाह को सिफारिश की भी असलन जरूरत नहीं है। क्यों, यालमु मा बैन अयदीहिम व मा खल्फहुम, अल्लाह ताला जानता है उनके आगे क्या है उनके पीछे क्या है, बंदों के आगे क्या है, क्या करने वाले हैं अल्लाह जानता है, बंदों के पीछे क्या है, क्या करके आए हैं वो भी अल्लाह जानता है। उलमा ने कहा इससे दो चीजें मालूम पड़ती है अल्लाह के बारे में, कि इल्म के लिए और सही फैसला करने के लिए दो मुसीबतें होती हैं, एक जहालत, दूसरे भूलना। आदमी नहीं जानता, इसका उठा के दिया उसको जा लेके तेरा, बाद में अरे तो उसका था, जहालत नहीं जानना, या भूलना, किसी का हक है भूल गया, खा लिया खुद ही भूल गया। तो भूलना और ना जानना, ये दो मुसीबतें होती हैं सही फैसले के लिए। अल्लाह ताला ने फरमाया यालमु मा बैन अयदीहिम व मा खल्फहुम, उनके आगे क्या होने वाला है वो जानता है, वो क्या करेंगे, आज क्या कर रहे हो भी मालूम, कल क्या करेंगे वो भी मालूम। अल्लाह ताला ला इल्म नहीं है, फैसले के लिए नहीं जानता वाला मामला नहीं है, अल्लाह जानता है। ला इल्मी का मसला, जहल का मसला अल्लाह के लिए नहीं है। और उनके पीछे क्या है व मा खल्फहुम, अल्लाह के लिए भूलने का मसला नहीं है, नेकी भी करके गया खड़ा कयामत के दिन, मालूम ही नहीं भूल गया क्या नेकी की, अरे भाई ये करके आया याद नहीं आ रहा तू कब पुकारा था मुझको, माबूद ऐसा अगर करे क्या हाल हो जाएगा, इबादत करने वाले को वहीं हार्ट फेल हो जाएगा, अरे कितना करता था मैं, तहज्जुद पढ़ता था, ये करता था, ये करता, भूल गया सब,
जिसके लिए किया वो भूल जाए अगर, आप बताइए क्या होगा। तो सही फैसला करने के लिए माबूद के लिए लाजमी वस्तु दो हैं, जहल नहीं हो और निस्यान ना हो, न जानना ना हो और जाने हुए को भूलना ना हो। दो ही प्रॉब्लम रहते हैं ना दुनिया में, एक तो मालूम ही नहीं, दूसरे मालूम था लेकिन भूल गया। ये दोनों चीजें अल्लाह के लिए नहीं है। तो फिर इल्म अल्लाह के पास हर हर मखलूक के बारे में है, उनका माजी और उनका मुस्तकबल दोनों अल्लाह को मालूम है। तो अल्लाह को किसी और के बताने की क्या जरूरत है कि इसको जन्नत में डालो। अब यहां एक सवाल पैदा हो सकता है, आज बोलेगी सिफारिश तो है ना, फिर सिफारिश क्यों है? फिर दुनिया में सिफारिश होती है किसी का काम बनाने के लिए ऐसे के सामने जो उसका हक नहीं जानता हो, चाहे वो जज हो या मालिक हो या कुछ हो। आखिरत की सिफारिश ऐसी नहीं होगी। अल्लाह ताला आखिरत में बंदों की शहीद होगा, कुरान का हाफिज होगा, कुरान पढ़ने वाला, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरिश्ते, नबी, नेक बंदे सिफारिश करेंगे, अल्लाह उनको हुक्म देगा, मौका देगा सिफारिश करने का, वो सिफारिश करेंगे, कुछ को जहन्नम से निकाल के जन्नत में डाला जाएगा। फिर ये क्यों होगा? ये होगा उसके इकराम के तौर पर। अल्लाह के मुकर्रब बंदे सिफारिश आखिरत की क्यों है? अल्लाह के इल्म की कमी को पूरा करने के लिए नहीं है। ये बात याद रखें, सिफारिश का क्या मकसद है? आखिरत में। इसीलिए अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, आसा अन यबअथक रब्बुका मकामन महमूदा, अन करीब आपका रब आपको मकाम महमूद, इज्जत का मकाम अता फरमाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, ये मकाम महमूद सिफारिश है। अल्लाह इज्जत देगा अपने नेक बंदों को, ठीक है तुम्हारे बोलने से मैं उसको छोड़ रहा हूं, तुम्हारी इज्जत है, तुम मेरे नजदीक मुकर्रब हो, तुम्हारा इज्जत बढ़ा रहा हूं मैं, और तुम्हारी इज्जत बढ़ाते हुए इसको तुम्हारे बोलने पे मैं जहन्नम से जन्नत में डाल रहा हूं। तो अल्लाह ताला का कियामत के दिन सिफारिश कबूल करना, उसकी बुनियाद किस बात पर होगी? अपने मुकर्रब बंदों के इकराम के तौर पर कि तुम तो जन्नती हो, तुम्हारी वजह से इसको जन्नत में डाल रहा हूं, ये तुम्हारी इज्जत बढ़ा रहा हूं। तो अल्लाह के नेक बंदों का शर्फ, दुनिया में कुछ नेक बंदे थे ऐसे भी थे कि कोई उनको पूछने वाला नहीं, कोई को गिनती में किसी की लिस्ट में नहीं, चाहे निकाह हो या दावत हो या कुछ हो, कोई उनको बुलाने वाला नहीं, कोई पूछने वाला नहीं। आखिरत में उनकी इज्जत कैसे खाली उनको जन्नत में डाल के? नहीं, तो आ गए जन्नत में, लेकिन उनके बोलने पे किसी को जन्नत मिलेगी, उनके बोलने पे, उनकी सिफारिश से किसी को जन्नत मिलेगी। देखो ये बंदा हमारा है, हमारे पास इसका क्या वैल्यू है, ये तो जाएगा ही जाएगा, इसके बोलने पे हम दूसरों को जन्नत में डालेंगे। अल्लाह ताला कयामत के दिन कुछ बंदों की इज्जत बढ़ाएगा इस तौर पर कि उनके वसीले से, उनकी सिफारिश से बाद दूसरों को जन्नत मिलेगी। ये अल्लाह ताला की सिफारिश का मकसद होगा कयामत के दिन, नेक बंदे जो सिफारिश करेंगे। इसीलिए अल्लाह ताला फरमाता है कि यालमु मा बैन अयदीहिम वमा खल्फहुम, अल्लाह ताला जानता है। अल्लाह को किसी की सिफारिश की जरूरत नहीं है कि अल्लाह को सिफारिश करके बताए, इन्फॉर्म करे कि फुला फुला हकदार है, फुला फुलाओं को माफ करना चाहिए। अल्लाह जानता है उनके पीछे क्या, उनके आगे क्या है। मा बैन अयदीहिम, उनका प्रेजेंट और फ्यूचर अल्लाह जानता है। वमा खल्फहुम, उनका पास्ट अल्लाह जानता है। न अल्लाह ताला गाफिल है और न अल्लाह ताला नाफी है, भूलता भी नहीं, अल्लाह ताला भूलता भी नहीं है। अल्लाह ताला फरमाता है कुरान करीम में, यालमु मा फिस समावाति वल अर्द, आसमान और जमीन में जो कुछ अल्लाह सब जानता है। वो यालमु मा तुसिरून व मा तुलिनून, जो तुम छुपाते हो, जो जाहिर करते हो, वो भी अल्लाह जानता है। वल्लाहु अलीमुन बिदातिस सुदूर, अल्लाह तो सीनों के अंदर क्या है उसको भी जानता है। सीनों के अंदर क्या है? इंसान तो सिर्फ अमल की शक्ल देखता है, अल्लाह अमल के पीछे की नीयत देखता है। वहुवा अलीमुन बिदातिस सुदूर, वल्लाहु अलीमुन बिदातिस सुदूर। इसी तरह से अल्लाह ताला फरमाते, यालमु खाइनतल अयुन वमा तुख्फिस सुदूर, वमा तुख्फिस सुदूर, वो निगाहों की खियानत जानता है और दिल जो चीज छुपाए रखते हैं उनको जानता है। इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, आदमी बैठा रहता है लोगों के बीच, सामने से कोई औरत गई, थोड़ी देर के जब देखता पब्लिक मेरे को नहीं देख रही। इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला ने तफसीर में जिक्र किया है इसकी,
इब्ने कसीर ने भी इसको जिक्र किया है। कहते हैं लोग बैठे हैं मजमे में, आदमी बैठा है, कोई औरत जा रही है, थोड़ी देर के लिए उसको देखता है, जब इनको देखता है कि ये नहीं देख रहे तो खुद देखता है, जब लगता है कि देख रहे होंगे तो फिर फौरन निगाह छुपा लेता है और फिर दिल चालू हो जाता है, काश के ऐसा होता और काश के ऐसा होता है। कहते यही आयत में अल्लाह ने जिक्र किया है, यालम खाइनत अल आयुन, निगाहों की खियानत जानता है, निगाहें क्या खियानत करती है, वमा तुख्फिस सुदूर, और दिलों में क्या छुपा हुआ है, दिल क्या छुपाए रखते हैं, वो सारे इरादे और तमन्नाएं सब अल्लाह जानता है, वो सारी हराम तमन्नाएं अल्लाह ताला जानता है, अल्लाह को सब कुछ मालूम है। बल्कि अल्लाह के इल्म का हाल देखिए, अल्लाह ताला फरमाता है وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ, अल्लाह के पास गैब की चाबियां हैं, उसके सिवा उनको कोई नहीं जानता है। وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ, वो जानता है जमीन पर क्या है, खुश्की में क्या है और तरी में क्या है। وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا, कोई पत्ता नहीं गिरता है मगर अल्लाह उसको जानता है। وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ, और कोई बीज जो जमीन की अंधेरियों में पड़ा हो वो भी अल्लाह जानता है। वला रतबिन वला याबिसिन इल्ला फी किताब मुबीन, कोई गीली सूखी चीज ऐसी नहीं है जो अल्लाह के पास एक खुली किताब में मजकूर मस्तूर लिखी हुई ना हो, हर चीज अल्लाह जानता है। पत्ता गिरना कितनी मामूली चीज है, कोई आदमी बता सकता है आज 2,55,686,786 पत्ते गिरे, कोई नहीं बता सकता है, नहीं जानता है कोई। ये ऐसी चीज है कि कोई बंदा कोई मखलूक इसको गिनता नहीं है, अल्लाह इसको गिनता है, अल्लाह के पास इसकी गिनती है, अल्लाह का इल्म इतना कामिल है। जो पत्ता गिरना जानता हो वो बंदे के अमाल नहीं जानेगा, हो ही नहीं सकता है। अल्लाह के पास हर चीज का इल्म है। इन अल्लाह इंदहु इल्मुस्साह, अल्लाह के पास कयामत का इल्म है। وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ, और वो बारिश बरसाता है, बारिश का वक्त उसको मालूम है। وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ, पेटों में माँ के पेट में क्या है वो जानता है। وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا, कोई नहीं जानता है कल क्या कमाएगा, कल क्या करेगा। وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ, और कोई नहीं जानता है कि कल किस जमीन में जाके मरेगा, अल्लाह जानता है। इन्ना अल्लाह अलीम खबीर, अल्लाह इल्म वाला और खबर रखने वाला है। अल्लाह का इल्म कामिल, अल्लाह के मुकाबले में मखलूक का इल्म क्या है। देखिए जहां अल्लाह ने अपने इल्म का जिक्र किया, यालमु मा बैन अईदीहिम व मा खल्फहुम, वहां मखलूक के जहल का जिक्र किया, एक तरफ यह होता है फिर यह होता है, हयात का जिक्र, हयात के एतबार से नक्स का जिक्र, अल्लाह उन नकायत से पाक है, मिल्कियत का जिक्र, मिल्कियत के मुकाबले में नकायत का जिक्र, कमजोरियों का जिक्र, इसी तरह से इल्म का जिक्र, अल्लाह के बंदों के इल्म का उसकी कमी। अल्लाह ताला ने अपने बारे में बतलाया तो फौरन मखलूक के बारे में बतलाया, वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा, अल्लाह ताला के इल्म में से वो किसी एक चीज का भी अहाता नहीं कर सकते इल्ला ये कि अल्लाह की मर्जी हो, अल्लाह के चाहे बगैर, अल्लाह की मशीयत और चाहत के बगैर, अल्लाह के इल्म में से ये किसी एक चीज का भी इहाता नहीं कर सकते हैं। उलमा ने कहा दो माने इसके हैं, एक तो ये कि अल्लाह के इल्म के बारे में से मुराद अल्लाह के बारे में इल्म, दो अल्लाह के इल्म से मुराद अल्लाह जिन चीजों को जानता है उन चीजों के बारे में इल्म, दोनों में फर्क है। अल्लाह के बारे में हम नहीं जान सकते जब तक कि अल्लाह हमको न बताए अल्लाह कैसा, अल्लाह की मर्जी के बगैर कोई अल्लाह के बारे में गौर व फिक्र करके फलसफे से ध्यान ज्ञान से मालूम नहीं कर सकता है। वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा, इसी तरह से अल्लाह जो जानता है बंदा वो नहीं जान सकता है जब तक कि अल्लाह बंदे को न बताए। आप बताइए सेब रोज गिरता था पेड़ पे से, न्यूटन ने क्यों सोचा इसे, न्यूटन ही को कैसा मालूम पड़ा ऐसा क्यों, फिर उसके बाद ग्रेविटेशन का कायदा क्यों, उससे पहले सेब नहीं गिरता था। अल्लाह जब चाहता है कायनात के भेदों को बंदों पर जाहिर करता है, अल्लाह जब चाहता है जो चीज चाहता है बंदों के सामने जाहिर करता है, बंदे के सामने होता रहता मालूम नहीं रहता उसको,
वला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा, अल्लाह के इल्म में से कोई भी किसी चीज का इहाता नहीं कर सकते हैं इल्ला ये कि अल्लाह की चाहतों के हाँ इसको ये बात अब मालूम होना चाहिए। यही वजह है कि अल्लाह ताला ने, आप देखिए अल्लाह ने अपने सिवा दूसरों के जहल का जिक्र यहां किया है, जानने में भी अल्लाह की मर्जी चलेगी मखलूक, इतनी मोहताज मखलूक अल्लाह के मुकाबले में। अल्लाह ताला फरमाता है फला तज़रिबू लिल्लाहि अल-अम्थाल इन्नल्लाह यअलम व अंतुम ला तअलमून, अल्लाह के लिए मिसालें ना घड़ो, अल्लाह जानता है तुम नहीं जानते, अल्लाह जानता है तुम नहीं जानते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह ने फरमाया وعلمك ما لم تكن تعلم, अल्लाह ने आपको वो सिखाया जो आप नहीं जानते थे, नबी भी नहीं जानते, अल्लाह ने सिखाया तो मालूम पड़ा। इसी तरह से फरमाया وكذلك اوحينا اليك روحا من امرنا, और ऐसे ही हमने ऐ नबी आपकी तरफ अपने हुक्म से एक रूह की वही की है। ما كنت تدري ما الكتاب ولا الايمان, आपको नहीं मालूम था किताब क्या है ईमान क्या है, ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا, نهدي به मन्नशा मिन इबादिना, आपको नहीं मालूम था किताब क्या है और ईमान क्या है, आप नबी को नहीं मालूम किताब का इल्म नहीं मालूम था, ईमान नहीं मालूम था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईमान क्या है, लेकिन अल्लाह ने आपको कुरान दिया और कुरान ने सिखाया किताब का इल्म क्या है, ईमान किसको कहते हैं, ताकि आप अल्लाह के बंदों को अल्लाह के हुक्म से हिदायत के रास्ते पर ले आए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नहीं मालूम, आपने जिंदगी में इकरार किया बहुत सारी चीजों के बारे में मैं नहीं जानता, बहुत सारे लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, देखिए गुमराही कहां से आती है, बाबा के बारे में बुजुर्ग के बारे में अकीदा जानते होंगे, या गौस अलमदद यहां से पुकार रहा, अरे बाबा को मालूम रहेंगे ना, आप उन चिराग जला के बैठे हुए यहां दिख रहे रहेंगे अपन बाबा को ग्यारहवीं की। मखलूक में ये तमन्ना होती है कि माबूद जो है उसको देख रहा हो, और ये अकीदा इंसान बना लेता है, इसीलिए गैब का अकीदा जुड़ा हुआ है इबादत के साथ में, ये जुड़ा हुआ है मालिक मिल्कियत और अता के साथ में, इसीलिए बंदा किसी को जो है बुजुर्गों को अगर पूजना शुरू कर दे तो ये अकीदा रखता है कि मैं जहां कहीं हूं वो मुझको देख रहे होंगे, बाबा मुझको दे, इसीलिए तो डरता है इस साल अगर नहीं किए ग्यारहवीं तो आजाब आएगा अल्लाह का, इस साल अगर कुंडे नहीं किए हाँ तो फिर मामला उल्टा हो जाएगा अपना, डरता है ना, उनको मालूम पड़ेगा पूरी दुनिया में करोड़ों लोगों में ही लिस्ट रहती उनके पास, ये साल कौन ग्यारहवीं किया टिक करो, नहीं किया, किया नहीं किया, अच्छा ये नहीं किया क्या, अच्छा हो जा रहा है इसको देखते आगे, बाबा ऐसा करते कि इसके ब्लैक लिस्ट में आ गया यार, अब है इसका बच्चा बीमार, कभी ये पलंग पे से गिरेगा सर फूटेगा, कभी चलते चलते बाथरूम में पाव फिसला है इसका, और सब लोग बेचारा एक आधा अल्लाह का बंदा अगर बोले इस साल कुंडे नहीं, इस साल झंडे नहीं, इस साल ग्यारहवीं के प्याले नहीं, कुछ भी नहीं, अगर नहीं घर के लोग भी जरा कुछ हुआ देख ऐसा बोले थे ना तेरे को ये साल नहीं किए, देख उसकी भलाई, रिश्तेदार पड़ोसी दोस्त अहबाब सब बोलते क्या अच्छा करते थे लोग, और हालांकि हर साल बीमार होता, हर साल सिर फोड़ के आता बच्चा, बताइए साइकिल चलाना सीख रहा है बच्चा, सर नहीं फोड़ेगा तो क्या होगा, लेकिन कुछ भी हो जाए तो फौरन जिम्मेदार किसको करार देते हैं, देख तूने साल का एक कुंडा वो अगर नहीं करता है साल भर परेशान, दिन भर में पांच नमाजें छोड़ के कभी फिल्में देख रहा, कभी गाने बजाने में मुबतला है, कभी काम धंधे में, कभी पिकनिक में है, कोई नहीं बोलता है ठोकर लगी तो देख नमाज नहीं पढ़ाना ऐसा हुआ, कोई नहीं बोलता है तूने नमाज नहीं पढ़ाना आज देख परेशानी तेरे को हो रही है, अल्लाह का तोड़े तो भी चलता, बाबा का साल में एक बार आता हूं, साल में मिस नहीं होना चाहिए, कहां मुसलमान जा रहा है, कहां जा रहा है, साल में याद रहता बराबर उसको, डेली पांच बार अजान के साथ याद नहीं रहता, कैलेंडर बराबर देखते रहता, अरे आ रहे कुंडे आ रहे, आ रहे हाँ कुंडे आ रहे, ग्यारहवीं आ रही बराबर आ रहे, आने के पहले घर साफ पूरा घर साफ, लेकिन नमाज के लिए हाथ पांव साफ नहीं करेगा, तारत नहीं, अल्लाह के लिए खुद साफ नहीं होगा, बाबा के लिए पूरा घर साफ, पूरा घर साफ,
नमाज के लिए थोड़ी बिस्तर से बाहर नहीं निकल सकता है, मुर्दों की ईद के लिए घर से बाहर जाके बैठता है। लिहाज से बाहर निकलने को दिल नहीं बोलता। अरे क्या मौजिद साबित थे, ये माइक अच्छा फुलाने बोले थे बंद करे, माइक जब से लगाए हुए पूरे गांव को उठा देते, अच्छा फजर में माइक बंद है पब्लिक बोलती। क्या हाल है मुसलमान का बताइए, शिर्क की कितनी बुरी किस्म है। इसीलिए गैब का अकीदा ये जो है आदमी को अल्लाह के मुकाबले में बंदों के आगे हाजिरी का इस्तेहजार पैदा करता है, मैं उनके आगे रिस्पॉन्सिबल हूं। हालांकि इस्लाम क्या सिखाता है, अल्लाह हर वक्त उसको देख रहा है तो अल्लाह के आगे जवाब दे, लेकिन ये क्या करता है, अरे अपने बैत के लिए बाबा से अगर कुछ भी गड़बड़ किए उनको मालूम पड़ेगा, हर वक्त पाबंद। यही तसव्वुर शेख और इस तरह के बातिल अकायद जो है मुसलमानों में पीरी मुरीदी और तसव्वुफ के जरिए से दाखिल हुए, और यही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अकीदा आया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैब का इल्म रखते हैं, गैब का इल्म रखते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मुसनद अहमद अबू दाऊद नसाई इब्न माजा की रिवायत है, आप फरमाते बनी इसराइल में एक कौम जानवर बना दी गई, मुझको नहीं मालूम कौन सा जानवर था, साफ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया मुझको नहीं मालूम वो कौन सा जानवर है, क्या बनाया गया उनको। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद अपने लाइल्मी का इकरार कर रहे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज में गए, आपने फरमाया तुम मनतलक अभी जिब्रील मुझको लेके गए, हत्ता इंतहा भी इला सिदरतुल मुंतहा, यहां तक कि मुझको सिदरतुल मुंतहा तक ले गए, वगशियाहा अलवानुन ला अदरी माही, उसके ऊपर कुछ रंग जो है उन्होंने उन्होंने उसको ढांप लिया सिदरतुल मुंतहा को, मुझको नहीं मालूम वो क्या था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं मालूम। और मुसलमान क्या कह रहा है, सब मालूम, जर्रा जर्रा मालूम, हर चीज मालूम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे कियामत के दिन हौज़े कौसर पर लोग आना चाहेंगे, फरिश्ते मार के भगाएंगे, मैं कहूंगा आने तो मेरे उम्मती है, फरिश्ते कहेंगे आपको नहीं मालूम इन्होंने आपके बाद क्या क्या बिदातें निकाली, गुस्ताख हैं काफिर हैं फरिश्ते, अकीदा खराब फरिश्तों का, लगा फतवा साइन करो सारे उलमा के, फरिश्तों का अकीदा खराब। फरिश्ते बोल रहे हैं इन्नका ला तदरी मा अहदथु बादक, ए नबी आपको नहीं मालूम आपके बाद इन्होंने क्या किया। अल्लाह ताला ने मखलूकात के इल्म का इनकार किया है कि अल्लाह जानता है, बंदे नहीं जानते, बड़े से बड़े नबी नहीं जानते, जिनकी इबादत की जा रही नहीं जानते। वमन अवल्लु मिम्मन यदउ मिन दुनिल्लाह मन ला यस्तजीबु लहु इला यौमिल क़ियामह, उससे बढ़ के गुमराह कौन हो सकता है जो किसी ऐसे को पुकारे जो क़ियामत के दिन तक उसकी पुकार को सुन नहीं सकता है। वहुम अन दुआइहिम गाफिलून, वो तो उनकी पुकार से सिरे से गाफिल हैं। वो इदा हुशिर अन्नास कानू लहुम अदा, जब हशर में लोगों को जमा किया जाएगा तो जिनको पुकारा जा रहा है पुकारने वालों के दुश्मन बन जाएंगे। वह कानू भी इबादत हिम काफिरीन, उनकी इबादत का इनकार कर देंगे सिरे से इनका, हमने कब बोले थे तुमको करो, बोले मैं आपको कंदूरी करता था मालूम आपको, तू कब करता था मेरे को क्या मालूम, उनको क्या मालूम है, और हर साल करता था ना बराबर जनवरी में, तो जनवरी में करे फरवरी में मेरा क्या, मैंने कब बोला था करने के लिए। सारे औलिया सारे सालहीन इनकार कर देंगे, लकुम दीन हुकुम वलिय दीन, वहां छोड़ देंगे तेरा तो हमारा क्या है। बड़ा से बड़ा नबी उस वक्त कहेगा नफसी नफसी, मेरा क्या होगा मेरा क्या होगा, बड़े से बड़े नबी बताइए बाकी लोगों का क्या हाल होगा, सबको अपनी फिक्र होगी। यौम यफिरुल मरु मिन अखीह व उम्मीही व अबी व साहिबतिही व बनी, उस दिन भाई भाई से माँ बाप औलाद से आपस में सब एक दूसरे बीवी शोहर औलाद सब भागेंगे एक दूसरे, कोई किसी के काम नहीं आएगा। ये कब याद रखना उसको, ये इंडिया में वो इंग्लैंड में, कब मालूम भी नहीं, कभी ना मिले ना कुछ ना क्या, कैसे याद रखेंगे आप बताइए, कैसा मालूम होगा उनको ये कौन है, कोई फॉर्म मिलता है कोई पास मिलता कि मैंने इतने कंदोरी किया, क्या कैसा पहचाने गए, कभी मिले नहीं जिंदगी में। तो ये अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह के सिवा जिनकी इबादत करते हैं ये कुछ नहीं जानते हैं, ये पुकारने वालों की पुकार से गाफिल हैं, कियामत में इनकार कर देंगे। अल्लाह जानता है और बाकी सब इन अल्लाह यालम व अंतुम ला तालमून, तुम नहीं जानते हो, बाकी सारी मखलूक नहीं जानती है। वसिअ कुर्सियुहु समावात, मैं इख्तिसार से जिक्र करता हूं, वसिअ कुर्सियुहु समावात वल अर्ध,
अल्लाह की कुर्सी आसमान और जमीन पर छाई हुई है। कुर्सी क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुर्सी के बारे में इब्ने अब्बास की रिवायत हमको मिलती है। इब्ने अब्बास फरमाते हैं सहाबी, अल कुर्सी मौदिउल कदमैन वल अर्श ला युकद्दिरु अहदुन कद्रहु। ज़हबी ने अल उलू में इसको जिक्र किया है अपनी किताब में, और इसी तरह से इमाम अल हाकिम ने अपनी किताब अल मुस्तदरक में इसको जिक्र किया है सही सनद के साथ में। कहते हैं कि कुर्सी कदम रखने की जगह है, कुर्सी कदम रखने की जगह है, और अर्श अल्लाह के सिवा नहीं जानता उसको उसकी हद क्या है। यानी मालूम है कुर्सी अलग है और अर्श अलग है, कुर्सी अलग है अर्श अलग है, दोनों में क्या रिलेशन है, दोनों में क्या बड़ा है? आसमान और जमीन को घेरे हुए क्या है? कुर्सी। और अर्श कैसा है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक हदीस में जिसको इब्ने अबी शैबा ने अपनी किताब किताब उल अर्श में जिक्र किया है, और इमाम अज़हबी ने अल उलू में भी इसको जिक्र किया है, कहते हैं मस समावातु सब फिल कुर्सी इल्ला का हलकतिन मुलकातिन बी अर्दिन फलात। सातों आसमान और सारे सातों आसमान कुर्सी के मुकाबले में ऐसे हैं जैसे एक हलका, चाहे अंगूठी कहें या कंगन कहें आप उसको, एक हलका एक बड़े मैदान के अंदर फेंक दिया गया। कुर्सी के मुकाबले में सातों आसमान ऐसे हैं कि गोया एक बड़े मैदान में एक हलका फेंक दिया गया हो। और वो फजलुल अर्श अलल कुर्सी का फजल तिलकल फलात अला तिलकल हलका। कहते सातों आसमान कुर्सी के मुकाबले में एक अंगूठी की तरह है जो मैदान में पड़ी हुई है, और वो कुर्सी अर्श के मुकाबले में ऐसी है जैसे वही मैदान के अंदर जो है एक अंगूठी पड़ी हुई। अर्श इतना बड़ा है, बताइए अर्श कितना बड़ा हो, इतना बड़ा अर्श। इसको इब्ने अबी शैबा ने अपनी किताब अल अर्श में जिक्र किया है। क्यों अल्लाह ने बयान किया? अल्लाह ने इसलिए बयान किया ताकि अल्लाह की आजमत समझने के लिए पहले मखलूक की आजमत समझ लें। अल्लाह ने जिसको पैदा किया वो इतना बड़ा है, आसमान सातवा आसमान, उनसे बड़ी कुर्सी, उनसे बड़ा अर्श। अल्लाह की कुर्सी ऐसी है, मौदिउल कदमैन कदम रखने की जगह ऐसी है। अल्लाह की सिफात के बारे में हम अपनी अकल से कलाम करते हैं नहीं, अपनी फिलॉसफी हमको ऐसा आता है इतना पढ़े हम घर पे रखो। अल्लाह के बारे में उतना ही मानना है जितना अल्लाह ने बताया। अल्लाह जैसा है वैसा है। अल्लाह को मखलूक की तरह मानना सही है? नहीं। अल्लाह हमारी तरह है? नऊज़ बिल्लाह नहीं। अल्लाह कैसा है? अल्लाह को मालूम। अल्लाह ताला ने जितना बताया उतना मानना, यही ईमान के लिए लाजिम है। तो कुर्सी कदम रखने की जगह को कहते हैं जैसे बादशाह कदम रखते हैं। इतनी हकीर जगह, इतनी छोटी जगह, ये आसमानों के मुकाबले में कितनी बड़ी है? जैसे मैदान में अंगूठी पड़ी हुई आसमान है और कुर्सी इतनी बड़ी है, तो अल्लाह ताला की अजमत क्या होगी जो अर्श से भी ऊपर है? अल्लाह कितना अजीम होगा। तो अल्लाह ताला ने कुर्सी के बारे में बताया कि उसकी कुर्सी आसमान और जमीन पर छाई हुई है, और वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा, और अल्लाह ताला इन दोनों को संभालने से, उनकी हिफाजत करने से थकता नहीं है। अल्लाह ताला थकता नहीं है। आज मैं क्या अल्लाह कितना थकता होगा ना, इतने आसमान इतनी जमीन और लोगों का खाना पानी, मैं सुबह से शाम जाके कितना अल्लाह कितना थकता हूं पूरी दुनिया संभाल के, जाहिल आदमी ऐसा कह। अल्लाह ताला ने बतलाया, अब बाबा को बोलो आप एक और पेशेंट है, ए वो थक गया हो सुबह से शाम तक, ये जिन निकालते बैठोगे तुम्हारे थक जाते बाबा। मुरीद भी बोलता आप बाहर जाओ, रात का टाइम अब लाओ, तुम्हारे कड़े रखो सब अंदर कब्र के पास, अब बाबा का टाइम आराम का है, बुजुर्ग का टाइम, थक जाता है वो। तो थकते भी नहीं हो तो कब्र में ही है अभी, एकदम ही थक गए हुए, दुनिया में ही नहीं हो तो हयात ही नहीं हो तो मौत आ चुकी है। हमारा अकीदा नहीं कि औलिया अपनी कब्रों में जिंदा है, हम सिर्फ शुहदा के बारे में अकीदा रखते हैं कि अल्लाह के पास जिंदा है, और अंबिया जो अपनी कब्रों में हयात है, लेकिन बरज़खी हयात दुनियावी नहीं, दुनियावी नहीं, बरज़ख की हयात है, अल्लाह ही जानता कैसा। तो यहां पर जो है अल्लाह ताला आसमान और जमीन की हिफाज़त से थकता नहीं। अल्लाह ताला फरमाता है वलकद खलकना समावाति वल अर्द वमा बैनहुमा फी सित्तति अय्याम वमा मस्सना मिन लुगूब। हमने आसमान और जमीन को छह दिनों में पैदा किया, उनके बीच में जो कुछ है सबको, और हम
وَمَا مَسَّنَا مِن لُّغُوبٍ, تھکن نے ہم کو چھوا تک نہیں. اللہ نہ ان کی تخلیق سے تھکا ہے نہ ان کی حفاظت سے اللہ تھکتا ہے. تھکن عیب ہے, اللہ کی ذات کے لیے عیب مناسب نہیں ہے. اللہ تعالیٰ اس عیب کا حامل نہیں ہے, اللہ تعالیٰ ہر عیب سے پاک ہے. اللہ تعالیٰ پوری کائنات کو ہمیشہ سے چلا رہا ہے اور وہ تھکتا نہیں ہے. وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ, دسویں بات, اور وہ العلی ہے, العظیم ہے. العلی علو سے ہے, علو کے معنی اونچا ہونا, اوپر. اللہ تعالیٰ کے علو کی دو صفات, دو قسمیں ہیں, ایک علو ذات اور دوسرے علو صفات. اللہ تعالیٰ اپنی ذات کے اعتبار سے اوپر ہے. کوئی پوچھے اللہ کہاں ہے, دائیں بائیں آگے پیچھے کدھر, بعض لوگ بولتے ہر جگہ ہے. ہر جگہ ہے کا مطلب کہاں ہے, ہر جگہ ہے, ہر جگہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ, اللہ کے بارے میں ہم یہ عقیدہ نہیں رکھتے ہیں کہ اللہ ہر جگہ ہے, ورنہ آپ کو بولنا پڑے گا, کوئی پوچھے آپ کی جیب میں ہے کیا, ہاں جیب میں بھی اللہ ہے. نعوذ باللہ, نعوذ باللہ. بت میں ہے کیا, بت میں بھی ہے, ہر جگہ ہے نا, بت کے پیٹ میں بھی ہے. اسی لیے بعض علماء نے کہا جو ایسا کہتے ہیں ان سے پوچھو مریم کے پیٹ میں بھی اللہ تھا کیا, عیسیٰ تھے اللہ تھا, ہر جگہ ہے نا, تو پیٹ میں بھی تھا, بول کیا ہوگا. یہ عقیدہ ہمارا نہیں ہے. ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خود اپنے بارے میں کہا اللہ کہاں ہے. اللہ نے بتلایا الرحمن علی العرش استوا, رحمان عرش پر مستوی ہوا. اللہ کہاں ہے, عرش کے اوپر ہے, اللہ عرش کے اوپر. سورہ طہٰ آیت نمبر 5 میں اللہ نے بیان کیا. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الراحمون یرحمہم الرحمن, رحمان رحم کرنے والوں پر رحم کرتا ہے, رحمان رحم کرنے والوں پر رحم کرتا ہے. ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء, تم اس پر رحم کرو جو زمین میں ہے, رحمان جو آسمان پر ہے تم پر رحم کرے گا. تم پر کون رحم کرے گا, جو آسمان پر ہے. اللہ تعالیٰ اوپر ہے, نیچے نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ ذات کے اعتبار سے اوپر ہے اور صفات کے اعتبار سے بھی اوپر ہے, کہ اللہ کی کوئی صفت نیچے والی نہیں ہے, ہر صفت اعلیٰ ہے. ہر صفت کیسی ہے, ایسی کوئی صفت نہیں ہے اللہ میں یہ صفت صحیح نہیں لگتی, نعوذ باللہ. اللہ میں کوئی عیب کی صفت نہیں ہے, نہ ایسی ہے کہ ٹھیک ہے اللہ کی سب صفت اچھی لیکن یہ صفت میں فلاں اللہ سے بڑھ کے. مثلا رحم کی صفت میں اکثر اوقات انسان بزرگوں کو اللہ سے بڑھا دیتا ہے. اس کو یاد رکھیں کہ اللہ معاف نہیں کریں گا. بزرگ کے پاس جواری کبابی شرابی سب جاتے, بزرگ سب کو سمیٹتے, اللہ اپنی نہیں سنتا. بزرگ بہت رحم والے, بابا کی قبر پہ جاؤ سب کے کام بناتے, سب کی سفارش کرتے, اللہ کے پاس بہت رحم والے ہیں. ان کے در سے کوئی بھی خالی نہیں جاتا ہے, یہ رحم والے ہیں, سب کو عطا کرتے ہیں. لیکن اللہ گنہگار کی نہیں سنتا. اللہ تو اللہ کیسا, اللہ کی رحمت محدود اور بزرگ کی رحمت شامل کرنے والی سب کو. تو یہ کیا ہوا, رحم میں بزرگ کو اللہ سے بڑھا دیا. بزرگ سب کو سمیٹتے, اللہ نہیں سمیٹتا سب کو. تو اللہ کی کوئی صفت ایسی نہیں ہے جو کسی کے مقابلے میں نیچے ہو, اللہ کی ہر صفت اوپر ہے سب سے. اسی لیے اللہ اپنی ذات کے اعتبار سے, اللہ اپنی ذات کے اعتبار سے بھی سب سے اوپر ہے اور اپنی صفات کے اعتبار سے بھی سب سے اوپر ہے. اللہ کی ہر صفت ہائی لیول کی ایک دم. اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْأَعْلَى, اللہ کے لیے سب سے اونچی مثال ہے, اللہ کے لیے سب سے اونچا ایگزامپل ہے. اللہ تعالیٰ اپنی ہر صفت میں سب سے کیا ہے, اونچا ہے. وَهُوَ الْعَلِيُّ لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ, اللہ کی طرح اللہ کے مثل کوئی نہیں. تو اللہ تعالیٰ جو ہے, اسی لیے عظیم اور علی, اللہ کا علو اور اللہ کی عظمت, یہ رکوع اور سجدے میں ہم لوگ کیا بولتے ہیں, یہ کتنا اہم ہے. رکوع میں کیا بولتے, سبحان ربی العظیم. سجدے میں کیا بولتے, سبحان ربی الاعلی. یہ دونوں صفات اللہ کی بہت اہم ہیں, علو اور عظمت. اللہ عظمت والا ہے, اونچا ہے صفات کے اعتبار سے, اپنی ذات کے اعتبار سے سب سے بڑا ہے, سب سے زیادہ احترام کا حقدار ہے, سب سے بڑا ہے اور اونچا ہے سب سے. اسی لیے سب سے نیچا جب بندہ ہوتا ہے تو کیا بولتا, ناک کو زمین کے ساتھ ملا کے, کان زمین سے قریب کر کے, منہ زمین سے نزدیک کر کے کیا بولتا ہے, سبحان ربی الاعلی, میرا پاک ہے میرا رب جو سب سے اونچا ہے. اور رکوع میں جا کے کیا بولتا ہے,
अपने आप को झुका के अल्लाह की अजमत का इकरार करता है, सुभान रब्बिल अजीम। अल्लाह ताला ने सबसे अजीम आयत को खत्म किया किस लफ्ज पर, वहुवल अलियुल अजीम। यह आयत भी कैसी, सबसे अजीम है कुरान में, और खत्म भी अल्लाह ने किस लफ्ज पर किया, अल्लाह भी कैसा है, वहुवल अली, सबसे ऊंचा जात और सिफात के एतबार से, और सबसे ज्यादा अजमत वाला कौन है, अल्लाह ताला है। ये 10 बातें अल्लाह ने अपने बारे में बतलाई है कुरान करीम में। इसमें 5 नाम है, अल्लाह है, अल हय, अल कय्यूम, अल अली, अल अजीम। इसमें 5-6-7 बातों से अल्लाह ने इनकार किया, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, अल्लाह ताला यानी सोता नहीं है, न उसको नींद आ घेरती है, ना ऊंग आ घेरती है, अल्लाह ताला के सामने सिफारिश का कोई मालिक नहीं, उसकी इजाजत के बगैर कोई सिफारिश नहीं कर सकता है, ये मिल्कियत का कमाल है। और इसी तरह से अल्लाह ताला के इल्म में से कोई किसी चीज का इहाता नहीं कर सकता है अल्लाह की मर्जी के बगैर। अल्लाह ताला कायनात का रब है, आसमान और जमीन का थामने वाला है, उसके ऊपर कुछ चीज भारी नहीं है, इनका संभालना भारी नहीं है। तो अल्लाह ने अपने नाम जिक्र किए, अपनी सिफात और बड़ाई जिक्र की, और जो अयूब मखलूकात में होते हैं बताया कि अल्लाह के लिए ऐब जैबा नहीं, अल्लाह ताला इनसे ऊपर है। ये कुरान करीम की सबसे ऊंची सबसे अजमत वाली आयत है। अगर ये समझा तो आदमी इसके पीछे उसके पीछे भागेगा नहीं, लेकिन ये नहीं समझा तो फिर सबके पीछे भागेगा। इसलिए अकीदे की सलाह अपनी इज्जत की इसलाह के लिए जरूरी है। अकीदे की हिफाजत इज्जत की हिफाजत है, अकीदा खराब इज्जत खराब। देखिए जूते खा के भी बाबा ने जूता मारे, आओ बाबा ने जूता मारो, कैसा बड़ा बड़ा के मुंह पे लगा दे, मेरा मुंह अभी नूर आने वाला, जूता फेंक के बाबा ने मारा, जाके सीधे यहां लगा, बोले बाबा का जूता और तेरा गाल, वाह क्या कमाल है, अब इज्जत आएंगी, तेरा चेहरा एकदम नूरानी दिख रहा था, कितना अच्छा, क्या नूरानी, जूते खा के नूरानी। इसके लिए नूर चाहिए था, पेशानी अल्लाह के आगे झुका के नूरानी चेहरा बना है। इसीलिए कयामत के दिन मोमिन का चेहरा, उसके वुजू के आजा चमकेंगे, रोशन होंगे, कैसे, वुजू के असर से। वो नूर दिया छोड़ के ये नूर के पीछे पड़ा, जो न इसको दिखता न दूसरे को दिखता, खाली दिल का नूर है, सोचने का नूर है ऐसा होगा, ख्वाब का नूर है, कुछ नूर नहीं है, दिल में बोलता है लगा बुझो लगा बुझो, कुछ भी ओपन अपने बाबा ने क्या होता, मेरा कुछ तो गुना रहेगा बोलता है, तेरे अंदर ही कुछ खराबी नहीं। अल्लाह ताला हमको समझ अता फरमाए, और अल्लाह ताला का सही तारुफ हासिल करने की और सिर्फ अल्लाह का बंदा बन के जीने की हमको तौफीक अता फरमाए। एक ही जिंदगी है, हम एक ही हैं, तो एक आदमी एक ही का गुलाम बने, 10 का क्यों बने, 10 का क्यों बने, एक ही अल्लाह का गुलाम बन जाए, बंदा बन जाए, ये उसके लिए इज्जत की चीज है, वरना दर दर की ठोकरें खाना उसके लिए जिल्लत से इससे बड़ी जिल्लत है, दुनिया की भी जिल्लत और आखिरत की भी जिल्लत है। अल्लाह ताला हम सबको समझ अता फरमाए। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। बकिया रात इबादत में गुजारें, ज्यादा गुफ्तगू और यहां वहां की बातें करने ईरान तुरान की बजाय अपनी इबादत में सब करें। अल्लाह ताला इसकी हमको तौफीक अता फरमाए।